to start. This is the time to start so that the child, by the time he is in school age, he is or she is really ready to be a part of the society, to be a part of the peer group, to enjoy life and to learn various age-appropriate skills. Next. I know you all know this and I have talked about it earlier, but I still, just to prepare the base, I will discuss what is early intervention. It's a very बहुत ही commonly हम लोग use करते हैं early intervention, या हम जब भी किसी class में पूछते हैं early intervention का क्या अर्थ है, तो सब लोग कहते हैं शीघ्र हस्तक्षेप. But that is just the literal translation. Early intervention ka alag alag countries mein thoda sa interpretation alag ho jata hai. Jaise kisi desh mein somewhere it's known as the services which are provided between 0 to 6 to a child, between 0 to 3 with your child who is born with a disability, uska disability identified hai, ya later he is developmentally delayed, wo nahi apne developmental milestone ko reach kar pa raha hai, unko jo services hum early 0 to 3 years mein provide karte hain. But in our country, we take it as 0 to 6. In many other places, Asian countries, they take it to 0 to 6. In fact, it stretches, it might stretch sometimes even a little over that. Because as you know, in our country, most of the children, it's an early identification and early provision of services. It's still a very far dream. But most of the children come when they are a little older. So to keep it only till 3 wouldn't be practical. That's why in India we take that early intervention services are those need-based services. This also we have to understand. Because each child is so very different that these services are not like a medical prescription that, okay, this disease, then these are the medicines. One has to look at the child, one has to assess the child, observe the child over a period of time, and then say that these are the needs, these are the things, these are the activities which can be given to the child. This is a very important part of any services which is given to any service which is given to a very young child. Early intervention also involves high-risk children. Who are high-risk children? Because now the we know that many children are in oxygen after birth. Those who have who got seizure after birth, or at the time of birth there was some problem, there was a delayed cry. So all these children may not have a disability. I mean, we may not be able to identify a disability at the time of birth, but later, if later we will find that they are not developing as per the age appropriate requirement. So that is why it is better to start early. That is why I say that it can be remedial therapeutic. Remedial is to, I mean, remedial or preventive. Preventive means we, by giving early intervention service, we prevent the disability or the issues which can develop later. Next. Excuse me, ma'am. Sorry. Yeah. Hindi mein bhi thoda bahut bol de. Sorry. I'm really sorry. Early intervention में मेन बात है, एक तो ये बात हुई कि 0 to 6 इयर्स तक हमारे देश में देखा जाता है. इनफैक्ट अगर 6 साल से 2 महीना ऊपर आएगा, 6 महीना ऊपर आएगा, तो भी शुरू में हम उसको अर्ली इंटरवेंशन वाली सर्विस ही प्रोवाइड करेंगे और तब उसको असेस करके और आगे ले जाएंगे. दूसरी बात है कि ये जिन बच्चों को अभी कोई डिसेबिलिटी नहीं आइडेंटिफाई की गई है, पर बिकॉज कोई मेडिकल कंडीशन है उसकी वजह से आगे जाके कोई इश्यू डेवलप हो सकता है, उनको भी हम अर्ली इंटरवेंशन सर्विस देते हैं. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. हाँ,
early intervention, the main focal point of early intervention is that the child is very young. So we have to take, we have to involve family together. Family is not a, some, you know, family members who are learning from us, but they are our partner in case of early intervention. You have to look at the family and the child because it's very early and the child is most comfortable and it's the family which is looking after the child most of the time. It can be, you can provide these services, inko, in services ko aap ghar pe de sakte hain, center mein de sakte hain, kahin community mein de sakte hain. या आजकल हॉस्पिटल में भी एक अर्ली इंटरवेंशन सेक्शन शुरू हो गया है. कई अस्पतालों में आप देखेंगे बच्चा पैदा हुआ, वहां कोई इशू हुआ, उसे ऑक्सीजन में रखा गया, वो देर से रोया, तो फिर वहीं पर थोड़ा वार्ड से अलग एक बच्चों के लिए सेक्शन बना होता है जहां उसको थोड़े दिन रखते हैं. नेक्स्ट, एक बात इसमें याद रखनी है कि फैमिली का इक्वल शेयर है. कहीं भी हम अर्ली इंटरवेंशन सर्विसेज देंगे, फैमिली को उसमें पूरी तरह इन्वॉल्व करना है. ओके, अभी नाउ इन आवर कंट्री राइट नाउ देयर इज अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग नीड ऑफ अर्ली इंटरवेंशन. एवरीवेयर इट इज, बट इन अदर सम ऑफ द वेस्टर्न कंट्रीज इट इज ऑलरेडी डेवलप्ड. इन आवर कंट्री, हमारे देश में तो अर्ली इंटरवेंशन सर्विसेज की बहुत कमी है और बहुत ही ज्यादा जरूरत है. पहले 70s में 80s में रूबेला, जर्मन मीजल्स जिसका आप लोगों ने नाम सुना होगा, जब माँ को हो जाता था उसकी वजह से बहुत ज्यादा डेफ ब्लाइंडनेस होता था या मल्टीपल डिसेबिलिटीज विद विजन इम्पेयरमेंट होता था. अभी वैक्सीनेशन निकल आया, वी हैव रूबेला MMR वैक्सीन विच इन्वॉल्व्स फॉर जर्मन मीजल्स रूबेला ऑल्सो. सो द केसेस which are the cause of the cases, the etiology has changed. Rubella has decreased. Very few cases here and there. गांव में हम देखते हैं कि अभी भी माँ को rubella हो रहा और बच्चे उससे affected हुए. लेकिन पहले क्या होता था, जब बच्चे कोई birth के time कोई issue होता था कोई, तो बच्चों, ऐसे बच्चे, बहुत से बच्चे जन्म के टाइम या जन्म के कुछ बाद उनकी मृत्यु हो जाती थी. द बेबीज, द होल लॉट ऑफ बेबीज यूज टू डाई एट द टाइम ऑफ बर्थ और बीइंग इनबॉर्न और मिसकैरेड और आफ्टर बर्थ. जो बच्चे जिनको मेडिकल अटेंशन की जरूरत थी, दे यूज टू डाई, दे यूज टू पास अवे. नाउ वी आर सेविंग दीस बेबीज. अ होल लॉट ऑफ, यू विल सी, आप सब लोग जहां भी काम करते हैं देखेंगे बहुत ज्यादा प्रीमेच्योर बच्चे आ रहे हैं. अ होल लॉट ऑफ चिल्ड्रन विथ प्रीमेच्योर बर्थ इज हैपनिंग, या तो फिर पोस्टनेटल डिस्ट्रेस. जन्म के बाद उनको ऑक्सीजन में रखना होता है, वो देर से रोते हैं, या फर्स्ट वीक में ही उनको बहुत जॉन्डिस हो जाता है या क्या जाता. सो ऐसे बच्चों को मेडिकल अटेंशन की जरूरत होती है, पोस्टनेटल मेडिकल अटेंशन की. उनको ये संभावना रहती है कि वो बाद शायद उनको कोई इशू हो जाएगा. दैट इज व्हाई सिंस प्रीमैच्योरिटी ऑफ बर्थ एंड द मेडिकल कंडीशन आफ्टर, जस्ट आफ्टर बर्थ, the number has increased and these babies are being saved. So we have to be very observant, we have to keep an eye on them, that aage jaake kuch develop to nahi ho raha, koi issue to nahi. Go back to that. Okay, so this was then. Another thing in our country is still malnutrition during pregnancy continues. अभी भी गर्भवती माताओं को proper खाना नहीं मिलता है, birth घर पे होता है, कोई hospital नहीं होता है, घर पे कराती हैं experienced औरतें. इसलिए अभी भी early intervention की जरूरत होती है क्योंकि birth के time बहुत से ऐसे accidents होते हैं. और लेट आइडेंटिफिकेशन, आपको पता है कि आइडेंटिफिकेशन हमारे देश में लेट होता है. फिर एक और कारण है जो
आजकल के यंगस्टर्स को प्रॉब्ली थोड़ा ध्यान रखना होगा कि हमारे यहाँ पहले तो खैर बहुत ही जल्दी चाइल्ड बर्थ हो जाता था, 13-14 साल में बच्चे बच्ची जो लड़कियां हैं वो प्रेग्नेंट हो जाती थी, पर अब दूसरे एक्सट्रीम पे गया है, 35-37 साल में भी बच्चे पहला बच्चा हो रहा है. दैट ऑल्सो कैन समटाइम्स create problem. Child birth at a very later stage, later than 35, 36, can also create some issues. Okay? So that is why we have to pay attention to early intervention. Jaldi service provide karna hai in sare karano se chalte. Next. Okay. I would, how do children, any child, how do they learn? They learn incident. ऐसी होती हैं अपने आप इनसे सीख जाते हैं, छोटी चीजें बड़ों को देख के. कोई बड़े बच्चे थोड़े बड़े होने के बाद तो वो मामी जैसा साड़ी पहनने लगते हैं, उसका दुपट्टा लेके ऐसा शेव करने लगते हैं, पेपर उल्टा लेके बैठ जाते हैं, पढ़ना तो नहीं आता, पढ़ने लगते हैं जैसे पापा पेपर लेके बैठते हैं, क्योंकि वो इमिटेट करते हैं. उनको दिखाए सुनाई देता है, वो देखते और सुनते हैं दूसरे लोग क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उनको देख के ब्रश करना सीख जाते हैं, देख के खाना सीख जाते हैं. लेकिन हम शिला मैम प्रेजेंटेशन इज ऑन. हाँ हाँ ओके. सो नेक्स्ट स्लाइड, वीडियो जाने दो. नेक्स्ट स्लाइड, कैन वी गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. ठीक है, I'll continue talking. The next slide is a bit important because it's coming. Okay. Next slide, Rashmikant. ये तो वीडियो नहीं चलेगा ना, कि चलेगा? देखते हैं ट्राई करके. ओके हाँ चल रहा. जस्ट वॉच दिस वीडियो. ऑडियो इज नॉट ऑन प्रॉबेबली. ऑडियो नहीं है इसमें. नहीं इसमें ऑडियो नहीं आएगा. नेवर माइंड. ये जस्ट वॉच दिस बेबी. वो हमको सुनाई नहीं दे रहा है, बट हर बार जब वो खिलौना उठा के उसको दिखाता है तो ये कुत्ता कूदता है. This was just an बुरी तरह, फिर एकदम जोर जोर से. That was the fun part. बच्चा हंसता है, वो बेबी हंसता है. ये तो किसी ने नहीं सिखाया. How has he learned? The dog is not even making any sound. They have started this beautiful interaction that every time I'll pick up my toy, I will shake it, you will jump. And the dog is exactly doing that. And this is the kind of interaction where the child starts developing trust, developing interaction, developing fine motor skills, which is missing in our children. That is why to intervene early becomes so important. Next slide. Now, I have just to put an example of two children, just to show that how it helps, the early intervention. There are two children, the above ones, this is Ruchi Patil in the, Rijit Patil in the suit, and the other fellow in the tie is Jonathan. They are both contemporary, they are both 17, 18 years old. But below, look at them when they came to us. They were one of the tiniest creatures I have seen. This Jonathan, who is on the right side, was born 800 grams. Can you imagine? Lesser than 1 kg. He was a tiny creature, looked like a little kitten. And now look at him in the tie.
he is going to school, the mainstream school. He is talking, he's singing very well. He sends recorded messages to me, his songs and all. And he is enjoying, he travels, he does everything. He's a part of the school community. And this is all because the parents made an effort right from the beginning and started early along with the guidance of special educators. The other fellow, Arijit, has just passed his ICSC with 96%. He is a tech-savvy guy, an extremely bright guy. He was also born very, very prematurely, and emergency case, her mother had to be rushed to the hospital. But he also came very early. Mother made a wonderful effort right from the beginning, but he walked very late, he talked very late, and but now with constant effort of the teachers and the parents, of course, see where he is. Today he has joined 11th in another school, and not that he didn't have difficulty in school, he did have a lot of difficulty. He did have issues with social integration initially, but then the children were also nice, the teachers understood his needs, and today he's a happy young man. But here there is a catch. We should be very careful about this when we cite such cases, because disability is not a disease. Many times, बहुत बार ऐसा होता है कि जब बच्चे हमारे पास आते हैं तो हम अच्छे इंटेंशन से मदर को कहते हैं, पेरेंट्स को कहते हैं, नहीं नहीं सब ठीक हो जाएगा, आप कोई चिंता मत करिए. ये बड़ा ये बहुत खतरनाक फ्रेज है, सब ठीक हो जाएगा. बिकॉज पेरेंट्स सोचते हैं कि ठीक है, हमने इतनी जल्दी शुरू किया तो हमारा बच्चा देखने लगेगा या हमारा बच्चा सुनने लगेगा बिल्कुल, और अगल बगल के जो बच्चे हैं या उनके भाई बहन हैं उनकी तरह हो जाएगा. पर ये हमको ध्यान में रखना है, वी नीड टू रिमेम्बर दैट डिजेबिलिटी इज नॉट अ डिजीज विच कैन बी क्योर्ड. इसलिए हमको क्या करना, और हर बच्चा अलग है, एवरी चाइल्ड इज सो वेरी डिफरेंट. द टू चिल्ड्रन आई टॉक्ड अबाउट आर ऑल्सो वेरी डिफरेंट, दे ग्रू इन डिफरेंट एरियाज, दे डिडंट ग्रो इन ऑन द सिंगल ट्रैक. One grew in a, one became tech savvy, one became very strong physically and sings well, that kind of thing. So whenever the parents come to us for services, we have to be very careful in talking to us. We have to emphasize the fact that वो नहीं, अ साइट अगर जितनी है वो अभी, पर उसको यूज करना सीखेगा वो. जितनी साइट है, जितना वॉट एवर ही कैन सी, ही विल सी बेटर. हर बच्चा किसी शक्ति के साथ, किसी कुवत के साथ पैदा होता है, जो नहीं है वो नहीं है. But every child is born with some potential. Our job is to bring out that potential, to create an environment, एक ऐसा वातावरण बना के देना है parents के साथ मिलके, family के साथ मिलके, जो शक्ति उसके अंदर है वो बाहर आए, वो ग्रो करे. ये नहीं पेरेंट्स को ये नहीं कह देना, हाँ हाँ वो सीख ले, वो उसकी आंखें ठीक हो जाएंगी या हाँ हाँ वो देखने लगेगा, क्योंकि उसमें आगे जाके बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट होता है और पेरेंट्स बिल्कुल निराश हो जाते हैं. मेन एक बात कहना है, when parents come to us, they are filled with negativity. Imagine a child is born after waiting for 9 months and the doctor says that no, your child may not be able to see, or a child will be, there is a hole in his heart, there may be medical issue, or he may not be hearing. So all these issues, any issue which is there, can fills the family with a lot of negativity. So that is why our duty, our responsibility
as through early intervention by family को और बच्चे को जल्दी अपनी सेवाएं प्रदान करके एक होप एक ड्रीम का वातावरण बनाना है. जो डिप्रेशन में चले गए हैं जो पेरेंट या जो डिनाई कर रहे हैं उनके बच्चों को कोई इशू है, उस डिनाइल को उस नेगेटिविटी को हटा के हमको छोटी छोटी चीज बच्चों में बाहर लानी है जिससे कि पेरेंट्स का एफर्ट बना रहे. नेक्स्ट. यहाँ पर हम एक चीज कहना चाहेंगे कि एक बताना चाहेंगे कि एक बहुत पहले एक बच्ची हमारे पास आई एंड शी वॉज वेरी यंग एट दैट टाइम, आई थिंक 3.5 years. अभी वो 25 साल की है. सो द फादर केम, ईद वॉज अप्रोचिंग, ही सेड मैं तो ईद नहीं मनाने वाला हूँ, मैं नए कपड़े भी नहीं पहनूंगा जब तक ये मेरी बच्ची ठीक नहीं हो जाएगी. दिस ठीक वर्ड इज वेरी ट्रिकी. हमने कहा आप एक वीक यहाँ रहो, मदर को खाली मत छोड़ो और आप देखो आपकी बच्ची देखेगी तो नहीं लेकिन क्या कर सकती है. एक वीक के बाद वो यू वोंट बिलीव दैट फादर स्टार्टेड क्राइंग लाउडली बिकॉज दैट चाइल्ड वी जस्ट पुट हर हैंड ऑन द ड्रम एंड प्लेड द ड्रम एंड शी कॉपीड. देन वी प्लेड इन डिफरेंट रिदम्स डिफरेंट बीट्स अलग अलग तरीके से एक हफ्ते तक उस ड्रम को पे थपकियां दी एंड वो वाइब्रेशन से, चूंकि उसका हाथ भी था ड्रम पे, वो वाइब्रेशन से 3 साल की बच्ची जो कुछ नहीं करती थी बिल्कुल ठीक रिदम में, कभी फास्ट कभी स्लो कभी डा डा डिड कभी डा डिड डा एंड शी कॉपीड एवरीथिंग. दिस वॉज द फर्स्ट टाइम व्हेन द फादर सॉ सम अचीवमेंट. पहली बार फादर ने देखा कि उसकी बच्ची समझ तो सकती है, ठीक है दिखता नहीं है सुनाई भी कम देता है पर कुछ समझती तो है, कुछ कॉपी तो कर सकती है, कुछ सीख तो सकती है. एंड ही स्टार्टेड क्राइंग एंड ऑब्वियसली एंड आई सेड दैट लेट अस वॉक टुगेदर एंड 6 years हेंस यू विल सी मेनी मोर थिंग्स हैपनिंग. सो ही अग्रीड, ही वॉज हैप्पी, ही सेलिब्रेटेड हिज ईद विथ गस्टो. And that is how the journey started. And the girl is doing a lot of stuff now. Anyway, sabse bada jo advantage hai, jaldi bachchon ko intervene karne ka, jaldi agli intervention services provide karne ka. The biggest advantage is that the child's development in all areas are enhanced. As the other children sensory input उनका हो रहा है, दूसरे बच्चे देख रहे हैं सुन रहे हैं और जैसे ग्रो कर रहे हैं हमारे इंटरवेंशन से हमारे मदद करने से उसी टाइप से ये मे भी थोड़ा स्लोअर मे भी थोड़ा टाइम लगेगा थोड़ा रिपीटिशन चाहिए होगा बट दे ऑल्सो स्टार्ट ग्रोइंग इन ऑल एरियाज एंड दैट इज द बिगेस्ट एडवांटेज. वाई? बिकॉज इट हैज बीन फाउंड इन दैट researchers have proved it time and again that in the first few years the neural wiring jo hamare brain mein jo samvednaon ka jo wiring hai jo nerves ka jo wiring hai jiske through message jata hai aur aata hai wo bahut flexible hota hai. That is neural wiring in the brain is very flexible. अगर हम बार बार कंसिस्टेंट इनपुट देंगे कंसिस्टेंट एफर्ट करेंगे तो दैट वायरिंग कैन चेंज इन द फर्स्ट फ्यू इयर्स. चिल्ड्रन अ पाथवे विच इज दूसरा पाथवे जो है वो जो डैमेज हो गया है उसका काम करने लेगी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ले लेगी. सो इन द फर्स्ट फ्यू इयर्स द न्यूरल वायरिंग इन द ब्रेन इज वेरी फ्लेक्सिबल. And अगर हम उनको we start giving inputs to children through other sources, through touch, through proprioceptive, through movement, then their wiring can change. And that is why we say that these are the most teachable moments. हम अगर in first 5, not that later we cannot change, of course we can, but it will be slower, it will need much more effort,
other issues will come into picture, and that is why the learning will not happen that easily. These are known as the most teachable moments. बच्चे जब प्यूबर्टी में या प्री प्यूबर्टी में पहुंच जाते हैं, 12 साल के हो जाते हैं, 11 साल के हो जाते हैं, तो उनके हॉर्मोन्स भी सीक्रेट होने लगते हैं. देयर हॉर्मोन्स ऑल्सो स्टार्ट गेटिंग सीक्रेटेड. देन देयर विल बी सम इमोशनल हाइपर सेंसिटिव. बच्चा गुस्सा हो सकता है जल्दी, बच्चों का कोई बिहेवियर सामने आ सकता है, बात बात पर रो सकता है. द चाइल्ड मे लाइक टू बी लेफ्ट अलोन, द चाइल्ड मे नॉट पे अटेंशन टू what parents are saying. So that is why by the time he reaches his pre-puberty stage, the basis of learning, the basis of age-appropriate inputs, age-appropriate skills should be developed. The third thing, why kyun bacche ka development jaldi hota hai agar hum jaldi shuruaat karenge to, is that every skill involves many other smaller skills inherent in that. आप नहाने का example ले लीजिए. In bathing, there are so many things involved. The child has to open the tap, the child has to fill the mug, the child has to pour on certain part of the body, or rather all parts of the body. The child has to rub the soap, then wash up the soap, like many skills. In eating, I can count on fingers at least 20 skills which the child has to learn before he can eat independently. So, these skills, हमारे बच्चों में जब तक हम intervene नहीं करेंगे, जब तक हम उनको जल्दी support नहीं करेंगे, ये skills नहीं develop कर पाएंगे. अगर 11 साल के बच्चे को इतना भी नहीं पामर ग्रास, हाथ का की इतनी भी पकड़ नहीं डेवलप हुई है कि वो चम्मच पकड़ सके या वो एक एप्पल पकड़ सके, इतना भी नहीं हुआ है कि वो मूव कर सके खाने को हाथ से या चम्मच से मुंह तक ले जाना, तो फिर कैसे इंडिपेंडेंट होगा खाना. सो ऑल दीज इनहेरेंट स्मॉलर स्किल्स हैव टू बी डेवलप्ड before we expect him to be independent in a particular bigger skill. That is why early intervention is all the more important. And last thing is that since the family, you can't expect the family, अभी तो उनके बच्चे में गोद में एक बच्चा जो और बच्चों से इतना अलग है, वो कितने भी उनके हो सकता है दो बच्चे पहले से हों, but they were sighted, they were hearing. तो उनको जैसे बड़ा किया उससे तो बहुत अलग तरीके से इस बच्चे को बड़ा करना है. They don't know that. So who is going to tell them? They must under they somebody has to tell them that their needs are different. They have to be handled. They have to be clothes have to be changed in a different manner. They have to be, the things have to be communicated in a different manner. The songs have to be sung in a different manner. Their touch has to be developed. Their hands, their body has to be touched. If you're just talking, he may not understand. So all these things, the child's need, और उसको क्या नीड है और उनको कैसे पूरा करना है, ये जब तक हम अर्ली इयर्स में फैमिली को नहीं बताएंगे तब तक उनको तो पता नहीं है. सो दैट इज व्हाई वी विल सी सम स्लाइड्स हाउ सिंपल थिंग्स, हाउ सम ऑफ द स्किल्स व्हिच वी प्रोवाइड टू द चाइल्ड, व्हिच वी डूइंग सर्टेन थिंग्स इन अर्ली इयर्स, वी कैन हेल्प द फैमिली अंडरस्टैंड द नीड एंड एक्ट अकॉर्डिंगली. Next slide. See, now among the professional, this is a very common term. हम हर समय बोलते हैं multi-sensory stimulation करो, sensory rich experience दो. How is the mother supposed to know that? Even an educated mother, she knows what sense is. She knows what experience is. But would she understand how to do that? If we say, because और बच्चों को तो sensory experience अपने से मिलता रहा है, अगल बगल बच्चे खेल रहे हैं, माँ पुकार रही है, कुकर की सीटी बज रही है, खुशबू आ रही है, दूध की बॉटल दिख रही है, और उनको तो हमको क्रिएट करने का सिचुएशन जरूरत नहीं पड़ती थी.
फिर इन बच्चों को हम कैसे देंगे, स्ट्राइक नहीं करेगा. सो दैट इज वाई जस्ट सेइंग गिव देम सेंसरी रिच एक्सपीरियंसेस और मल्टी सेंसरी एक्सपीरियंस इज नॉट एनफ. We have to help them understand. Look at this slide. What is being done? Very simple things. Something which every mother, whether educated or illiterate, whether rich or poor, can do at home. Look at this child everywhere. Now Ganpati time is going on. And everywhere there is, even in this COVID situation, you will see the flowers around. So the children can be a part of that. What is the other child, this laughing boy, is doing? He's playing with the water, and in the water there is some soap. And look at him, how much he's enjoying. The above one, there is a horse, there is a hand puppet. वो किसी भी मोजा में आंखें लगा के, कोई मोती लगा के ऐसा घोड़ा बन सकता है घर में भी. उसके लिए किसी expensive hand puppet ki zarurat nahi, puppet ki zarurat nahi. And look at the child, a child who did not look up, who did not know where the mother is. With this much exposure, how he is looking, how he is focusing at that that horse puppet. And this child, the last one above, of course, is having a happy, jolly time playing in the water with a mug, with certain toys and some food colors, edible colors have been put in the water, and she is having a lovely time. So this is how sensory rich experiences can be given to child. This is how, if with our support, even parents can give that. Otherwise it's very difficult. You give one thing and parents are so innovative, they can come up with hundreds of things. But you have to start. We, the professionals, have to start very early. One mother came, we say, touch karo, touch karo. But kis cheez mein? One mother came with a child who was, she was dying to do something for that baby. But she would feed him and put him away. And he was dressed in a very nice full pant and a full shirt. And she would feed him and put him away. When I asked him, why are you doing that? Why are you putting away the child? She said, nahi, humko kisi ne bataya hai ki isko hospital mein hi kisi ne bataya, ek nurse ne bataya ki wo dar jayega, jyada usse baat karoge ya jyada usko usse kheloge to usko thoda akele shanti se rehne do, abhi wo seekhega dheere dheere. Now what she said was not wrong. You have to provide in a controlled manner any sensory experience. But you have to provide. You can't put the child away. Bacche ko touch ke through kaise dena hai, awaaz kitni deni hai, ye sab to hamare intervention se hi parents ko pata chalega. Otherwise, wo nahi samajh payenge. That then in a couple of years, that child really expressed, communicated so much through pictures, ran to the, gave a hellish time to the teacher by commanding and demanding a whole lot of stuff. So it was really a very happy experience. Next. Okay. Another thing which is very vital for children to learn anything is to be interested. अपने अगल बगल के वातावरण में, लोगों में, घटनाओं में, उत्सवों में, चीजों में इंटरेस्ट होना चाहिए. एक बच्चा जिसको न दिखता है न सुनाई देता है, वो इंटरेस्ट होएगा. वो चल के अगर सोफा के नीचे उसका बॉल चला गया तो वो उसको दिखाई देगा, वो कोशिश कर पाएगा कि अच्छा वहां गया है, मेरे हाथ बढ़ाने से मिल जाएगा, वो कोशिश करेगा. नो, बिकॉज द बॉल हैज गॉन अवे, अवे फ्रॉम द टिप्स ऑफ हिज फिंगर्स, एंड हिज वर्ल्ड इज स्टिल द टिप्स ऑफ हिज फिंगर्स आर. सो ही वुड बी इंटरेस्टेड, ही वुड इवन नो दैट बॉल से करना क्या है. ही वुड ओनली बी आइसोलेटेड इन अ वर्ल्ड ऑफ हिज ओन. बहुत से बच्चे जो है कुछ तो करना है, दिमाग तो है उनके पास भी. So
what they do, they start rocking, they at 2 years, they're sitting and rocking, they start self-stimulation, what we call. Aankhon mein poke karna, apne baalon ko nochna, even apne ko bite karna, apne ko gaalon pe marna. बहुत सी ऐसी चीजें कर देते हैं जिससे उनको स्टिमुलेशन मिलता है, क्योंकि अगल बगल की चीजों में तो उनको इंटरेस्ट ही नहीं है, उनको समझ में ही नहीं आ रहा है. दे डोंट अंडरस्टैंड दैट दिस इज द ग्रास विच इज वी आर इन द गार्डन एंड इन गार्डन वी सी समथिंग वी फील समथिंग सॉफ्ट. दिस इज अ डॉग वी आर इन द मिडल. दिस इज अ डॉग विच कैन से भाव भाव एंड सी सो फरी एंड सॉफ्ट इट इज. एंड then what we are doing today, there are so many people at home because there is a puja. We can also be a part of that. All fruits, flowers, what are they? I don't know what are they. So why should I touch them? I don't know whether that will bite me or whether that is something which would explode in my hand. I don't know. So unless we tell them, we show them, we provide the experiences, then they get, and children very quickly do get interested in many things. We have seen remarkable difference in children when they have a happy experience with something. A ball, which was initially very threatening, can become very interesting because I can punch it, I can press it, I can squeeze and take out some sound. So, which I didn't know earlier. I just thought, oh my God, what is this? So, these experiences we can give to the children, creating their, making them interested in the objects and people around by through these experiences. Then only they will make an effort to connect with the world. Dunya se nata jodenge, tabhi to kuch seekhenge. अगर लोगों से डरेंगे, बच्चों चीजों से डरेंगे, हाथ नहीं लगाएंगे, चुपचाप बैठ के रॉक करते रहेंगे, तो वो कैसे सीखेंगे? तो जब तक स्कूल जाने की, जब तक और चीजें इंडिपेंडेंट होने की उम्र आती है, तब तक उनको मोटिवेट करना है हमको, दुनिया का एक हैप्पी एक्सपीरियंस देना है, चीजों को हाथ लगाने की आदत डालनी है, एक्सप्लोर करने की आदत डालनी है, तभी तो वो तैयार होंगे. नेक्स्ट. Okay, this is also, no, this is not a video. Yeah, not only these kind of things, fruits, flowers, grass, even har din ka functional activities. This is that if you start teaching the child brushing at 10 years of age or even 8 years, he would learn. I'm not saying he wouldn't learn, but how would he? He goes to the school and there he can't even open the tap, he can't even wash his hands. And we are talking about integration in regular system. Hum log integration ki baat kar rahe hain, wo bachcha integrated hoga jabki usko 10 saal ki umar mein tap kholna nahi aata hai, haath dhona nahi aata hai, har brush karna nahi aata hai, apna pant upar karna nahi aata hai, toilet train nahi hai, wo kaise integrate hoga? Aur 10 साल में जो चीज सीखनी चाहिए, what he needs to learn at 10, the concepts he needs to learn, when will he learn that? Because we have started, he's still learning brushing and functional thing, eating and opening the tap. So when will he move to other things, the age appropriate things? वो कैसे सीखेगा? इसीलिए हम जितना जल्दी शुरू करेंगे, so by the time he is in school age or he is ready to learn the skills which is appropriate for 8 years old child, 6 years old child, 10 years old child, he has already mastered to some extent these things. Of course, har bachcha alag hota hai. Bahut se bachchon ko zindagi bhar kuch had tak madad chahiye hogi functional activities mein bhi, but wo पूरी तरह वो कुछ तो प्रोग्रेस करेंगे, जितना वो कर सकते हैं वहां तक तो हमको ले जाना. ऑल चिल्ड्रन कैन प्रोग्रेस टू सम एक्सटेंट. ओके, नेक्स्ट. देन कम स्कूल. अभी विद दिस न्यू एजुकेशन पॉलिसी आवर अटेंशन इज सो मच ऑन स्कूल.
because the government is trying to make all to help us, the professionals, the policy makers, the advocates of this cause, to make the other part, the schools, accessible to these children, to make these children, bachche jo deaf blind hain, unko hum kyun alag rakhte hain, wo bhi ek general bachchon ke samuday ka hissa bane. हमारे कानून इस तरह के बन रहे हैं, हमारी पॉलिसीज इस तरह की बन रही हैं, पर क्या हमारे बच्चे उसको ले पाएंगे, उसका फायदा उठा पाएंगे, तैयार हैं उसके लिए? ये हम कितनी छोटी छोटी चीजें चाहिए होती हैं, चाहे वो उन बच्चों के साथ, देखने सुनने वाले बच्चों के साथ बैठे या एक थोड़ा अलग ग्रुप हो, पर उसी एटमोसफियर में, इंटीग्रेटेड एटमोसफियर में हो. ये सारी चीजें जो आप स्लाइड पे देख रहे हैं उनके लिए जरूरी होगी, थोड़ा ध्यान देना होगा. इट्स नॉट कि टीचर जो समझा रही है या जो भी शैडो टीचर जो समझा रही है वो कुछ बोल रही है, आप पैरेलल कुछ काम कर रहे हैं, वो फ्रूट्स दिखा रही है, आप अपने कपड़े को नोच रहे हैं या अपने को बाइट कर रहे हैं या रॉक करके कुछ और एक आवाज निकाल रहे हैं. 5 मिनट सही, 10 मिनट सही, शुरू में बहुत छोटे अटेंशन स्पैन से शुरू होगा, पर 5-10 मिनट के लिए तो शुरू में अटेंशन देना होगा. जो टीचर क्या बोल रही है उसके लिए क्या हमारा बच्चा तैयार है. लिसनिंग स्किल, बच्चे हमारे जो है, चूंकि लिसनिंग इज नॉट जस्ट हियरिंग, कोई किसी तरह से तो हमको उसको मदद करनी होगी, चाहे शैडो टीचर हो या टैक्टाइल पिक्चर हो या जो भी, टीचर के साथ चलना, जो और बच्चे कर रहे हैं उस पर ध्यान देना, या जिनको दिखाई देता है वो टीचर की तरफ देखना, वो क्या दिखा रही है उसकी तरफ, उस पर ध्यान देना. कम्युनिकेशन स्किल मोस्ट इम्पॉर्टेंट. अगर बच्चा हमारा बता ही नहीं पाता है कि उसको टॉयलेट नीड है, या कोई सवाल के हमको कुछ करना है, या जो टीचर बता पा रही है उसको समझ नहीं पा रहा किसी तरीके से, जरूरी नहीं हमारे बच्चे, बहुत बार उनको टैक्टाइल पिक्चर्स पहले से तैयार करके देनी पड़ती, जरूरी नहीं है कि और बच्चे जिस माध्यम से सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उसी तरीके से वो भी देखे सुने, बट भले वो किसी और माध्यम से, पर कुछ तो बताना चाहिए, चाहे वो साइन हो या जेस्चर हो, कुछ तो समझना चाहिए, नहीं तो स्कूल में बैठ के क्या होगा, सारे पेरेंट्स कहेंगे कि अरे ये तो हमारे बच्चों को भी डिस्टर्ब करता है, एंड अल्टीमेटली द पेरेंट्स विल बी हर्ट, दे विल विथड्रॉ देयर चाइल्ड एंड देन कीप हिम एट होम. सो कम्युनिकेशन स्किल, समझने की, बताने की अपनी इच्छाओं को, अपनी जरूरतों को, वो तो बेसिक डेवलप करना है. कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट जो है, बहुत बहुत छोटा छोटा कंसेप्ट है, उसको जैसे हम कहते हैं ऑब्जेक्ट परमानेंस, टीचर, एक टीचर गई है पर वो फिर आ जाएगी, ऐसा नहीं है कि वो गई तो गई, ये बेसिक कंसेप्ट होता, मदर बाहर गई बट डोंट वरी शी विल कम बैक. वैसे ही बहुत से और बेसिक स्किल्स हैं जिनको कि हमको सिखाना पड़ता है, अगर बच्चों को स्कूल जाना है, स्कूल में बैठ के कुछ सीखना है, तो उसके लिए हमको बचपन से ये बेसिक स्किल्स जो है, वो क्या खाने की चीज है, क्या पहनने की चीज है, ये इसको हम डस्टर को या चॉक को उठा के मुंह में नहीं डाल सकते हैं, वो खाने की चीज नहीं है. हाँ, जब हमारा लंच में और बच्चे जब डब्बा खोलते हैं, खाने की महक आती है, तो हमें भी खाना है. तो ये छोटे छोटे कंसेप्ट जो है उनको सिखा के तैयार करना पड़ेगा. एक बहुत बड़ा इशू जो होता है वो है सोशल सिचुएशन. अगर हमारा बच्चा माँ की गोद से बाहर नहीं आया है, 5 साल तक उसकी दुनिया में एक दो लोग ही हैं, माँ है, पापा है, या दादा दादी हो सकते हैं, एक दो भाई बहन हो सकते हैं, लेकिन कभी भी वो एक बड़े ग्रुप में नहीं गया है, कभी भी माँ उसको किसी बाजार में लेके नहीं गई कि नहीं नहीं ये तो डर जाएगा, इसको तो कुछ दिखता नहीं, इसको कैसे ले जाए, या कभी भी किसी पूजा में, शादी में, किसी फंक्शन में नहीं लेके गई है. इफ द चाइल्ड हैज नेवर बी एक्सपोज्ड टू दिस ग्रुप सिचुएशन, देयर इज अ लॉट ऑफ बॉडी अडोर,
अलग अलग लोग अलग तरह तरह की स्मेल आती है उनके बॉडी से. देर इज अ लॉट ऑफ नॉइज, देर इज अ लॉट ऑफ मूवमेंट इन अ सोशल सिचुएशन. सो इज द चाइल्ड रेडी टू टेक ऑल दैट? हमारे बच्चे जो हैं मल्टीपल डिसेबल्ड बच्चे, वो बहुत ही जल्दी ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं. जब बहुत सी आवाज एक साथ आएगी, बहुत सी खुशबू एक साथ आएगी, दे गेट वेरी ओवरवेल्म, वो उनको डिसकम्फर्ट हो जाएगा. अगर उसमें जो हम कहते हैं मेल्ट कर जाते हैं, जैसे बच्चे जो ऑटिस्टिक जिनमें ऑटिज्म का शेप होता है, लोटने लगेंगे, रोने लगेंगे. इवन अ ब्लाइंड चाइल्ड कैन डू दैट because they are so uncomfortable, their brain cannot handle so many sensory inputs at a time. kuch zyada awaaz aa rahi hai, kuch zyada khushboo aa rahi hai, kuch zyada movement dikhai de raha hai. so we have to prepare the child before he enters a group situation, a school situation, to be tolerant to all these various sensory inputs. Certain my speed is okay for the interpreter. Is it okay? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. It is okay. Okay. Then certain rules. Certain rules. तो किसी भी group situation में मानना पड़ेगा. जैसे एक जगह पे बैठना है, हम पूरे time उठ के, ठीक है 10 मिनट के लिए, पर हम उठ के class में पूरे time दौड़ते नहीं रह सकते. Some children have the need to move every after every little gap. So we have to find a way. What we have done in past many times, उसको हम लोगों ने एक rocking chair class में दी थी, एक कोने में. तो every 10-15 minutes he sits with the other children, then quietly gets up, goes and sits on that rocking chair, because this is his needs. He has to move. If he can't move after every 20-25 minutes, he cannot put his mind to what teacher is saying. So we will find a way when other children are not disturbed. But he has to learn the basic sitting. So there are so many things. Following, taking turns. You have to take certain turns. You cannot fight for the swing all the time. You have to wait. जब कोई और बच्चा झूले पे बैठा है तो आपको वेट करना है 5 मिनट. आप उसको जाके पुश करके अच्छा बाल नोच के खुद नहीं बैठ सकते. सो ये सब छोटे छोटे रूल्स हैं. फॉलोइंग दिस रूल्स फॉर विच द चाइल्ड हैज टू प्रिपेयर टू बी प्रिपेयर बिफोर ही हैज टू गो टू स्कूल. इन केस वी वॉन्ट सोशल इंटीग्रेशन, स्कूल इंटीग्रेशन. एक आप एक शादी में या पूजा में गए हैं और वहां दूसरे का खाने को झपट्टा नहीं मार सकते, आपको अपने प्लेट पे फोकस करना. देन दिस सेंसरी ओवरवेलमिंग, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी कहा कि बच्चे हमारे बहुत जल्दी ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं. बहुत सारे सेंसरी इनपुट एक साथ आए तो वो उसको नहीं डील कर पाते. तो इसलिए उसको भी थोड़ा सा तो हमको टॉलरेंस डेवलप कर, ठीक है, हमको छुपाए करेंगे. जैसे इस बच्चे का केस हमने साइड किया कि उसको मूवमेंट करनी था, तो हम लोगों ने एक कॉर्नर में रॉकिंग चेयर रख दी. हर चीज का एक सोल्यूशन है. वी विल फाइंड अ सोल्यूशन इफ देयर इज सर्टेन नीड. बट हर समय ओवरवेल्म होके भागना या चिल्लाना या तरह तरह का, या आप दूसरे को खींचना, खुद को मारना, वो हम नहीं अफोर्ड कर सकते. So we have to prevent that and find way to deal with this sensory overwhelming. What about pre-literacy? The child has to go and catch up with school. Whatever it is, whether it's braille, it's picture, it's a large print, or it's none of them, it is something else, just be the part of games. And he goes, a child may go to school for 2 hours only, just to be a part of art and craft, tactile craft, and to be a part of social group for during the play hour. Fine, we will do functional academics with him. But if he has to go deal with the, handle the things, participate in certain activities, the pre-literacy and early literacy, he has to be prepared for that. We have to prepare him before
in the first few years before he goes to join a company. Next. Okay. Pre-literacy, jab hum kehte hain, when we talk about literacy, by common this thing we know, what is literacy? It is reading, writing skill. पर हमको इस लिटरेसी के डेफिनेशन को थोड़ा एक्सपैंड करना पड़ेगा. लिटरेसी फॉर अस फॉर दिस ग्रुप इज नॉट जस्ट रीडिंग राइटिंग, इट इज आल्सो आइडेंटिफाइंग थिंग्स, चीजों का नाम जानना, चीजों को पहचानना, चीजों में डिफरेंस, ये नहाने की चीज है, ये खाने की चीज है, चीजों के फंक्शन को जानना. चम्मच से हम लिख नहीं सकते हैं और चम्मच और हम पेंट ब्रश को मुंह में नहीं डाल सकते. पेंट ब्रश से पेंट करते हैं और चम्मच से हम खाते हैं. सो दिस फंक्शन ऑफ ईच ऑब्जेक्ट इज आल्सो प्री लिटरेसी. नोइंग द फंक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स, नोइंग द पर्पस ऑफ थिंग्स, आइडेंटिफाइंग ऑब्जेक्ट्स बाय थिंग्स, फाइंडिंग पर्पस ऑफ, बड़े में छोटा जाता है, हम बड़े बॉक्स में अपने टिफिन बॉक्स में छोटा वाला बॉक्स जिसमें कि मम्मी ने एक सॉस दिया था उसको डाल के हम बंद कर सकते हैं. हाउ कैन वी क्लोज इट. सो दिस इज ऑल प्री लिटरेसी. चीजों के बारे में जानना, उनको हैंडल करना, उनका नाम जानना, उनमें डिफरेंस जानना. सो ऑल दिस हैज टू बी डन बिफोर हमारे बच्चे जो जो जिनके पास विजन है वो बच्चे भी, माँ माँ जब शॉपिंग लिस्ट बनाती है तो वो बच्चा, एक 3 साल का बच्चा है, वो बगल में बैठ के बोलेगा बिस्किट, टॉफी, या जो या अपने पापा को पेपर पढ़ता देखेगा तो चश्मा लगाते देखेगा, चश्मा लगा के पेपर पढ़ते तो वो भी एक नकली चश्मा लगा के एक पेपर उल्टा लेके बैठ जाएगा पापा की नकल कर. कैन आवर चिल्ड्रन डू दैट? नो, दे हैव टू बी रेडी फॉर दैट, दे हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट. उनको पहले बहुत देर तक रीड अलाउड एक्सपीरियंस देते हैं, उनको बुक्स को, पेजों को पलटना, बुक्स की पिक्चर्स को फील करना, बुक में इंटरेस्ट होना, बुक में देखना, ये सब का एक्सपीरियंस. अगर कोई एडल्ट पढ़ के सुना रहा है उसकी तरफ ध्यान देना, कोई एक कहानी सुना रहा है जिसमें एक कुछ हंसने की चीज है वहां पर समझ के हंसना, ये सब एक्सपीरियंस जो है हमको अर्ली इयर्स में देना पड़ेगा. सभी बच्चा स्कूल में शोइंग द पिक्चर, फीलिंग द पिक्चर, अंडरस्टैंडिंग द थीम ऑफ द So, look at these. Change होने से कुछ नहीं होगा. Yeah, they are all pre-literacy age. These children are not understanding. देखो उसको तो उनको interpreter तो हमको not even speaking. This girl, the pup, she didn't speak at this stage. Now she's a little older and she's saying a few words. But at that time she didn't speak a word. But she had. And this, she would choose the books. If two books, she her vision was good. If the teacher showed two books, she will put her hand on the book which the story. लेकिन recording तुम्हारे वहाँ locally होगा. And here she is showing what jump somebody, I think a frog or something. होना नहीं चाहिए. Recording चालू ही रहेगा. How it jumped and she is enjoying that. She is participating in that. The child in the middle. Lower down, he is, it's a tactile book where he is looking and feeling at certain thing packed up in that little bag. So this book is about the daily routine. So I think it's the soap inside that bag. So these stages, the other two children are also
feeling this on the left hand side, the child quack quack was the one of the first words quack quack he started saying, because this story he loved, and Sneha repeated these stories many times. Here a dog story, and how the child is looking there, he is feeling, because his sight was weak, but this child can see a lot. So she is not touching, but she is very intent in seeing that. All this has to be done in early intervention. All this can be done only if we start early. At 8 years, we are not going to tell the child, what is this? This is a book. You have interesting pictures inside. We can read stories from that. So this is the age to do all this. Next, are there two videos? Even if we these are videos, is there time to show them? But if there is no sound, then I don't know whether it's possible or not. Okay, you can still, if you can, then still. This Kalyani is talking about I don't know which animal is that, which is running. And rabbit, because he's wearing rabbit's ear. And look at his eyes. Look at his, later you just watch. Please watch his eyes, his expression. And when Kalyani says the rabbit, she repeats that. The rabbit runs. The child is, we can't hear, the child is in splits. She again and again. So she repeats that. The rabbit goes running. She's making him feel his ear also, the rabbit's ear. And every time she says, run, the child is in splits. So he is being a part of that rabbit or tortoise or whatever story it is. He's enjoying that. So this is the stage which has to be introduced in early intervention. Here, this girl, I am talking to her about pre-literacy doesn't only mean storybooks. It also means, as I said, recognizing the functional object. She has a brush in her hand and there is a picture. I am now moving her from real objects to picture. In that picture also, the child is brushing. And then so this girl later brushes her dinosaur. She is very fond of that dinosaur which she is carrying. And she brushes that dinosaur. She understands what is there in the picture. The boy is brushing, so she brushes the dinosaur. Then later, another picture comes. I don't know whether that's in this. Another picture comes where the child is eating. Both are taking a brush and a spoon to the mouth. But there is a difference. यहाँ बच्चा जो चीज़ मुँह में ले जा रहा है उसमें खाना है, उससे खाना खाना है. और वहाँ बच्चा जो चीज़ मुँह में ले जा रहा है उससे ब्रश करना है, उससे दांतों को साफ करना है. और very nicely, this little girl slowly learns and matches. When I used to give her two things, brush and spoon, she will put the spoon to on the boy's picture. She will put the brush on that boy's picture. She will brush the doll. She will brush the dinosaur. She will take the spoon and imitate as if she is eating. So all this happened over a period of months. So who will do this for the children in after they become 6 years old in a school? Nobody has time. They have another agenda. Even if it's a special school, there are other things. Everywhere you can't sit with all the time with one child in your lap the way we are sitting here. The child has to be a part of the group. Again, we have gone to Sachin's this thing. This time it happened after a long time. Yes, ma'am. I was here to remind you for 10 minutes. Okay.
fine. Yeah, okay. Rashmikant is presenting. Go for that. If Rashmi delays, then for that you have to compensate. Give me 1 minute for that. Sure, ma'am. Sure, ma'am. Just joking. Is it visible now? No, the same slide of those video clippings are. Go to next slide, please. Okay. This also in 1 minute. Social integration is also very important, and being a part of a ceremony, being a part of a play group, being going shopping with the parents, going to the market, this becomes a big issue. Many children, when the parents take them for shopping, they start screaming because of the noise and the commotion around. So we have to help them, get them used to it. Or in the school, when there is a function, this child might start crying loudly or not being a part of that. So this is also a part of early intervention, where we have to facilitate his integration in a group. Next. Okay. Another big advantage, I don't know what this flower and this thing has come on the slide, never mind. Starting early is that the family gets the support and guidance when they really need it most. 15 saal ka ladka ho gaya ya 10 saal ka ho gaya, to tab tak parents okay, theek hai, jaise bhi zindagi chal rahi hai, kind of. But shuru mein jab bachcha paida hota hai, bahut chota hai, shuru mein kya hota hai, but parents deny for a long time. If their parents in the workshop, they would know this webinar attending, that initially it's difficult to accept that my child cannot see. So that stage also is there, that crosses, then grief sets in, depression. The parents feel so sad that what will my child do? Sight is so very important. How can he do anything? This little baby is, I don't know whether he will ever learn anything, to walk, to eat, to be a part of outer world. Then the women in our country very frequently, bahut frequently unko iske liye bhi ridicule kiya jata hai, tumne kya aaj bhi ye ho raha hai. Main janti hu ki jahan mother-in-law, father-in-law, not only those, even the husband and even the neighbors and everybody ridicules the woman ke aaj kaise bacche ko paida kiya. So ye ek bahut bada factor hamare life mein hai. Phir parents ko, family ko jo bahut pyar karte hain, accept kar liya bacche ko, unko bhi kuch pata nahi hai ki chahte hain apne bacche ke liye kuch karna, par kaise us bacche ki madad kare, how to help this child grow, ये इंफॉर्मेशन उनके पास नहीं है, या ये कि कुछ अलग तरीके से करना है. फिर बहुत से पेरेंट्स के पास इतना रिसोर्सेस नहीं होता है, हमारे इसमें खास करके, कि वो कोई बड़े से पेड अर्ली इंटरवेंशन इसमें ले जाएं, या बार बार डॉक्टर के पास ले जाएं, या किसी पता लगाएं, नेट पे जाके गूगल पे रिसर्च करें, ये रिसोर्सेज उनके पास नहीं होता है. टाइम नहीं होता है. मैं भूटान में कर रही थी कुछ मेंटरिंग, वहां बहुत बार मुझे सुनने में आया कि होम, छोटा सा बच्चा था 2 साल का, कि होम प्रोग्राम करके क्या फायदा, वो तो जब जाते हैं तो वो घर पे मिलती ही नहीं, उसका ताला लगा होता है. अल्टीमेटली वंस ऑल ऑफ अस, आई आल्सो वेंट फॉर होम प्रोग्राम एंड वी रियलाइज्ड, ये तो सब्जी बेचने वाली एक औरत थी जो कि जिसका हस्बैंड नहीं था, पहाड़ के ऊपर रहती थी, पहाड़ से नीचे सब्जी लेके उतरती थी और बच्चे को पीठ पर बांध कर. कोई रास्ता ठीक से, जब मैं उसके घर जा रही थी तो ट्वाइस आई फेल एंड पीपल हैड टू होल्ड मी. एंड वो बहुत बार रोड पर एक टोकरी में सब्जी होती है, एक रोड के किनारे बैठ के बेचती थी, एक टोकरी में बच्चा होता है, वो क्या सिखाएगी उसको, कहाँ उसके पास टाइम है. मेनी टाइम शी वुडंट इवन कम बैक टू होम.
she would just make the child sleep there only in a basket. एक बच्चे वो रोड पे फुटपाथ पे सो रही है वहां वही उसके बगल में बास्केट में बच्चा सो रहा है. कहाँ है? अगर हम उनकी मदद नहीं करेंगे तो कैसे होगा, ये बच्चा कैसे बड़ा होगा? सो ऑल दीज फैक्टर्स अफेक्ट द लिटिल चाइल्ड डेवलपमेंट इन द अर्ली इयर्स व्हेन द फैमिली इज अलोन. इफ वी स्टेप इट विथ आवर अर्ली इंटरवेंशन सर्विसेज, इफ वी बिकम फ्रेंड, वी बिकम पार्टनर विद द फैमिली, देयर कम्स द होम. मदर जो है उसको फिर से लगने लगता है कि हाँ कुछ हो सकता है, कम टाइम में कम पैसे में भी मैं कुछ, जो मेरे पास है. साइज सिखाने के लिए हमको कोई बड़ी सी चीज नहीं सीखनी है, बड़े कटोरे में छोटा कटोरा डाल के भी वो बच्चा सीख सकता है. आटे से उसका टैक्टाइल डिफेंसिवनेस खत्म हो सकता है. सो ऑल दिस इंफॉर्मेशन इज रिक्वायर्ड. नेक्स्ट, therapy, different kind of therapy is a very important part of children with deaf blindness or multiple disability, and that can be given only if we go for early intervention services. उसका बच्चे का assessment होता है, करना भी नहीं चाहिए बिना किसी के guidance के. नहीं तो कितने बच्चे हमारे पास आते हैं जिनके कूली की हड्डी टूटी हुई है because somebody told them कि तुम ऐसे पैर करो, ये exercise करो. Yes, parents can also do basic things, but under the guidance. So, वो assessment जो होता है, the guidance मिलता है, reference मिलता है, बच्चे को fit आता है. अब हम क्या करें? Fit आ गया बच्चे को, बहुत frequently आता है. क्या पहले लोग अभी भी जूता सुंघाते हैं, अनियन सुंघाते हैं. तो ये सब जो facilities हैं, doctor के पास जाने से किस doctor के पास जाए, pediatrician के पास जाना है कि हमारा family board doctor जानेगा. उसकी दवा से उसका ये प्रॉब्लम कम होगा या मेडिकल इशू कम होगा, या उसको कैल्शियम की कमी है इसलिए वो जमीन से चीजें उठा के खाता है, मिट्टी खाता है, या उसको फिजिकल फिजियोलॉजिकली वो बहुत पीछे है, अभी बैठना उसने नहीं सीखा, उसको बैठने की जरूरत है. ये सब बातें तो तभी पता चलेंगी जब हम अर्ली इंटरवेंशन सर्विसेज प्रोवाइड करें. नेक्स्ट, okay, this has happened. Community also gets the, I don't know why I repeated, I'm sorry for that. Community also gets the benefit. अगर माँ को time मिलेगा, अगर बच्चा integrated है, अगर माँ integrated तो community को भी फायदा होगा. अगर अगर बच्चा एक school में जा सकता है और माँ कुछ और काम school में जाके एक teacher का काम भी कर सकती है तो the school is getting the benefit. The mother has doesn't have to be with the child all the time. Ultimately, community की responsibility भी कम होती है. अगर हम और community को भी family का time कुछ मिलता है, अगर हम early intervene करें. Next, so ये बिल्कुल over the periods आज से 30 साल पहले कुछ भी नहीं, हम छोटे छोटे बच्चों को लेके वीटी के सामने स्टेशन के सामने गोदी में घूमते थे. लोग हमें आके 50 पे 8 आना देते थे, 2 केला देते थे. वो समझते थे कि हम ऐसे बच्चों के साथ भीख मांग रहे हैं. और वंस आई वॉज आउट विद 5 चिल्ड्रन एंड वन वेरी स्वीट लेडी केम एंड वेल मीनिंग शी कमेंटेड, 5-5 पोरा झाला सगड़ा न सच मीन्स all the children, 5 children, she got 5 children, but all are like this, and gave me a dozen of banana, which was a very sweet gesture. It was all because the children, nobody knew about early intervention, nobody knew about these children. Now the things have improved, so many organizations are working in this area, so, and it's a proven fact that when you start early, when you take the family as a partner, when both family and professional and neighbors and extended family work together in the then the child has to progress better. As so everybody, all of us have to get together as early as possible and give our services to the child. That is, as the Helen Keller has once said,
alone we can do so little. Together we can do so much. So we all please remember, parents and teachers, go in the villages, help the parents, train the Anganwadi workers, whoever, social workers, whoever can provide, support the family in providing some service in the very early years, five initial years. Thank you. I hope it was not very boring. Thank you very much, ma'am. And it was a really nice, interesting session, जिसमें हम अपने आप को ये समझ सकते हैं कि प्ले और अर्ली इंटरवेंशन साथ साथ होना बहुत जरूरी है. और इसी के साथ साथ हम अपने सारे व्यूअर्स से माफी भी मांगना चाहेंगे, बिकॉज देयर वॉज सो मच ऑफ टेक्निकल ग्लिच, जिसमें यूट्यूब लाइव एक बार बीच में स्ट्रीमिंग बंद हो गया था, और फेसबुक में भी देयर वॉज सम issues. So we have restored that and we will share the recording before the evaluation and assessment. And there are few questions, ma'am, yeah, for you. I'll ask. Deepak, you shouldn't feel bad about it. Hum insaan kitne bhi bade ho jaye, kitna bhi technology develop kar jaye, kabhi na kabhi kuch hech to ho gayi. Everybody has to be prepared for that. Yes, ma'am. Yes, ma'am. हम मतलब बुरा नहीं मान रहे, मतलब हम अपनी तरफ से उनको सांत्वना दे रहे हैं कि कुछ छूटा नहीं है, जो भी छूट गया है वी विल ट्राई टू कवर इट अप, शेयरिंग, रिकॉर्डिंग, प्रेजेंटेशंस, वो सारी चीजें हम उनसे शेयर करेंगे. सो मैम, देयर वाज वन क्वेश्चन फ्रॉम चिन्मय मोहापात्रा. शी इज आस्किंग हाउ अ डिफरेंटली एबल चाइल्ड बी early intervened at the pandemic situation of COVID-19 in remote areas. Okay. Yes, that's a very big question, because a lot of classes on all, everything is virtual now. Everything is happening virtually. And in villages, I understand some villages, of course, they have technology. At least one computer in a village will be there, but it's not accessible everywhere. So we have to find a way. Maybe now, since the COVID scare is a little less, I won't say it has gone, it will not go for another few months, but people have learned to live with it. People have learned to maintain social distancing and using masks. So maybe you will have to involve some local people. The teachers cannot go to every village or every area. So maybe virtually you will have to hold some training sessions of, you know, maybe you can take four or five neighboring areas, get some young people from there and give them the basic instruction virtually with which they can go back and give to those children. That's the only way. Or if you can, nothing like it, that once a month you manage to visit those areas. But this is that seems not so possible. So this is the only thing I can visualize at this moment, to give some tips to some local young people who are whether teaching in a school, or they should be have some level of education, and or working with children or Anganwadi workers or whoever. If anybody else can answer in some different way, I will be happy. I think community awareness is important. और हम लोगों ने भी अपने पिछले 5 महीने के दौरान ये पाया कि जो हमारे पेरेंट्स रिमोट एरियाज में हैं, उनके पास स्मार्टफोन नहीं है, तो अवर टीचर्स आर मेकिंग सेंसिटाइज द नेबर्स, और उनका स्मार्टफोन यूज करके और कन्वेंशनल कॉल करके उनको समझाना, और वो सारी चीजों में वो इन्वॉल्व हुए हैं. आई थिंक हमको अभी बहुत आगे जाना है. और एक अगला सवाल है सुभाषमिता दत्ता जी से. वो पूछ रही हैं कि हाउ कैन इट हैंडल अ हाइपर एक्टिव चाइल्ड इन हर फैमिली इफ ही और शी द सिंगल चाइल्ड इन हिज होम. ओके, व्हेन यू से सिंगल चाइल्ड, आई थिंक यू अंडरस्टैंड द इशू दैट probably being a single child, he has also been pampered a lot by extended family. The rules haven't been, I don't know, I just guess. But hyperactivity jo hai, ye aajkal hum
बहुत फ्रीक्वेंटली इस टर्म को यूज कर रहे हैं. आपको सबसे पहले तो ये देखना होगा किस सिचुएशन वो बच्चा हाइपर एक्टिव होता है, क्यों होता है. ऐसे ही उसका अगर अटेंशन स्पैन बहुत कम ऐसे ही है तो आपको देखना होगा किस चीज में, किसी चीज में तो इंटरेस्ट होगा, कोई चीज तो उसको पसंद होगी, उस चीज का इस्तेमाल करके उसको थोड़ा बैठना सिखाना. पर बहुत बार बच्चे हाइपर एक्टिव हो जाते हैं बिकॉज ऑफ सेंसरी इश्यूज. सब लोग टच कर रहे हैं, कोई जोर से बोल रहा है, कोई हंस रहा है, लाइटिंग कुछ ऐसी है कि बहुत ज्यादा लाइट उसके ऊपर पड़ रही है, उसके आंखों को लाइट नहीं टॉलरेट कर, आंखें लाइट नहीं टॉलरेट कर पा रही है, तो उसके पास तो ये कुछ और उपाय नहीं है, तो वो बस उठ के रेस्टलेस होके दौड़ने लगता है. बहुत बार ऐसा है कि प्रोप्रायोसेप्टिव जो मूवमेंट है, काइनेस्थेटिक है, वो सब उसको कम मिल रहा है, वो खेल में नहीं हिस्सा ले पा रहा है. घर में उसको कोई ऐसा कंस्ट्रक्टिव खेल या एक्सरसाइज ये सब नहीं दिया जा रहा है, या स्कूल में, तो उससे उसका जो नीड फॉर द मूवमेंट है वो बना हुआ है. तो द फर्स्ट थिंग इज टू सी व्हेन इट हैपेंस, व्हाई इट हैपेंस, हाउ, व्हाट ही लाइक्स, व्हाट ही डिसलाइक. मे बी जब कुछ बिल्कुल पसंद नहीं है वो आप दिखाते हैं तो वो उठ के भागने लगता है. एंड उसका सेंसरी ओवरवेलमिंग तो नहीं हो रहा है. अगर उसको हम एक मसाज दे देते हैं, एक चेस्ट पे प्रेशर दे देते हैं, तो क्या वो शांत हो सकता है. एक आध बार अगर कोई थेरेपिस्ट से एडवाइस ले लिया जाए, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट से, तो बहुत अच्छा होगा. बिकॉज अगर वो किसी तरह का सेंसरी इनपुट से अच्छा होता है, या वाइब्रेशन से या प्रेशर से, तो बच्चे काम डाउन कर जाते हैं. तो यही सारी बातें हैं. आई थिंक एक सवाल इसी से मिलता जुलता था जो कि कवर हो गया, कि स्टेप्स टू फॉलो इफ चाइल्ड इज नॉट कोऑपरेटिंग. तो ये सारी चीजें ही सेम स्टेप्स होंगे या मैम कुछ और अलग होंगे? एक ये है कि कोऑपरेटिंग इज अ वेरी जनरल टर्म. कोऑपरेटिंग, नॉट कोऑपरेटिंग इन व्हाट? पढ़ाई में, खाने में, ग्रुप में रहने में, बाजार जाने में, कपड़ा पहनने में, किस चीज में नहीं? इन जनरल तो बड़ा आंसर देना जरा मुश्किल है, क्योंकि अगर खाने में नहीं कोऑपरेट कर रहा है तो देयर कैन बी सम सेंसरी इशू, देयर कैन बी सम फीडिंग इशू, देयर मे बी सम मेडिकल इशू, या तो फिर वो खाना, तो उसको तो देखना पड़ेगा किस चीज में नहीं कोऑपरेट कर रहा. किताबों पे ध्यान नहीं दे रहा है तो भी, तो क्या उसको पसंद है, क्या ना पसंद है, उसका हम कहते हैं ना टेक द चाइल्ड लीड, उसको लेके उसकी पसंद नापसंद को यूज करके थोड़ा उसका ध्यान दिलाना होगा, 5 मिनट, फिर भले ध्यान हट जाए. और देखना पड़ेगा कि वो स्पेसिफिक किस चीज में नहीं कोऑपरेट कर रहा है. जी मैम, एक और अच्छा सवाल है कि आर देयर सम सिंपल एक्टिविटीज मेक स्कूलिंग इंक्लूसिव एंड इंटरेस्टिंग? ओके, if you are talking about mainstream schools, then it's fortunate that the current education policy, the new one, has kept a lot of scope. I don't know how much it will be implemented, but scope is there. See, we cannot pinpoint interesting activity like that. Of course, you are right, there has to be some activity which interests the child. Rather, activities which are being shown to the to other children, they at those activities have to be, suppose karo free period mein wo game khelte hain, board game. Agar hamara bachcha jo hai wo us board game ko theek se dekh nahi pa raha hai, ya wo abhi number nahi pad pa raha hai, ya contrast theek nahi hai, ya totally blind hai, to hum kya karenge? Hum usko follow up karenge with a tactile snake and ladder. और विथ अ मार्क्ड ब्रेल चेस, अगर वो ब्रेल पढ़ता है तो वी हैव टू मॉडिफाई द थिंग्स विच आर एंटरटेनिंग, विच यू फाइंड एज अप्रोप्रिएट. इट हैज टू बी एज अप्रोप्रिएट. अगर 6 साल का बच्चा स्कूल में है और वो खुश हो जाता है एक रैटल से, वी आर नॉट गोइंग टू गिव. अगर साउंड उसको खुश कर रहा है, देन वी कैन प्ले क्रिकेट विथ अ झुंझुना लाइक विथ अ रैटल लाइक बॉल, अ बॉल विच हैज सम साउंड इन इट. प्लास्टिक बैट से उसको मारेंगे पर हम रैटल नहीं दे देंगे. सो यू हैव टू सी
what the other children of his age or a little younger are enjoying. And then those things have to be modified and made accessible. ये तो स्कूल पे डिपेंड करेगा, स्पेशल एजुकेटर्स पे डिपेंड करेगा, फैमिली पे डिपेंड करेगा. वी हैव टू डिस्कवर फॉर ईच एज ग्रुप. है आप म्यूट पे हो. सॉरी. अंजू शाक्य जी पूछी हैं कि हम ऑटिज्म चाइल्ड को हम कपड़े पहनाना कैसे सिखाएं, अगर वो इतना ज्यादा हाइपर एक्टिव है और वो सपोर्ट नहीं कर रहा है. मतलब डेफ ब्लाइंडनेस फील्ड से बहुत अलग है, पर स्टिल आई थिंक हम प्ले और अर्ली इंटरवेंशन में वी कैन कवर इट. सी, पहली बात है कि डेफिनेटली कपड़े से में नहीं पहन पाने में कुछ सेंसरी इश्यूज होते हैं. वो जिस बच्चे को आपने लाल टाई में देखा, वुड यू बिलीव व्हेन ही वुड कम टू मी एंड I don't know, I may be wrong, but I now when I look back, I feel that there were a few small autistic feature in that child. So his grandfather would bring him without a stitch on his body, bilkul not even diaper, aisa nangu bhangu utha ke la ke humko de dete the. So lekin ab to aap usko tie mein dekh rahe hain. तो इसलिए आपको देखना पड़ेगा, अगर सेंसरी इश्यूज है तो थेरेपिस्ट से बात करनी पड़ेगी कैसे उसको करें. अगर कोई बटन वटन का प्रॉब्लम है तो वो आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा, जिप वाला देना पड़ेगा या टी शर्ट पहनाना पड़ेगा. अगर वो मॉडलिंग का से फायदा होता है तो फादर को या कोई भी एडल्ट, अगर मेल है तो फीमेल को, थोड़ा उसके सामने मॉडलिंग करना पड़ेगा. So you have to see, ये कोई autistic बच्चे का ही issue नहीं, हमारे deafblind बच्चों का भी issue होता है, sensory issues होता है, कपड़ा पहनाना तो सिखाना पड़ता है. So you have to see what works. Thank you very much ma'am, और बहुत ही अच्छा session था और सवाल भी बहुत अच्छे थे, जिसमें कि हमको ये समझ में आया कि हमें बच्चों के साथ बच्चे बने रहना पड़ेगा, तभी शायद हम उनको साथ ले जा पाएंगे जहां हम उनको उनके फ्यूचर की तरफ हम देखते हैं या उनको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो उनको उनके लेवल पे जाना पड़ेगा. आई थिंक जब हम पढ़ते थे तो हमें आपने ही सिखाया था कि अगर बच्चा जमीन में बैठा है या कीचड़ में भी बैठा है तो हमको वहीं जाना पड़ेगा. तो आई थिंक हमें वहीं मतलब धरती पे ही रहना पड़ेगा, वहां से ही बच्चे को लेके आना पड़ेगा. तो This reminds me, ज्यादातर टीचर्स, हम टीचर्स जो है, बच्चा छोटा है जब उसको चलना सिखाते हैं खड़े होके झुकते हैं, but that is not proper. As Deepak said, you have to come, literally come to the child's level. अगर उसके बराबर बनना है फिजिकली भी, आप घुटने पर चल के उसको हाथ पकड़ के चलना सिखाइए. So you have to, in every sense, you have to come to the child's level. Thank you very much, ma'am. और एक बार फिर से शुक्रिया. एंड नाउ आई रिक्वेस्ट ब्रहदा मैम टू स्टार्ट द वीडियो एंड शी विल बी टॉकिंग अबाउट ऑन लो विजन असेसमेंट फॉर पर्संस विद डेफ ब्लाइंडनेस. एंड शी हैज मोर देन 20 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, 2 decades ऑफ एक्सपीरियंस वर्किंग इन द फील्ड ऑफ लो विजन एंड डेफ ब्लाइंडनेस. एंड शी वॉज अवर मेंटर for many programs in Sense India, which is supporting, and she has done diploma in deaf blind studies from United Kingdom. So welcome Brada ma'am, and we are happy to listen to you in this. Thank you ma'am. Start the mic. Srini sir, can you start the presentation, or Rashmi? I'm doing the presentation. Okay. Everybody, am I audible? Yes ma'am, bilkul. Yes. Good afternoon, everybody, and thank you, Sense International India, for giving me this platform to share my experience of having worked with young children with low vision and deafblindness, multiple disabilities. Whatever I'm going to present today is based on the experience and how I have worked, how we have all worked with the children. So we'll start off with understanding visual impairment. Visual impairment, as you are all aware,
is one of the 21 categories of disabilities under the RPDW Act. I'm just giving you a quick look at this definition, where they have divided visual impairment into two categories, blindness and low vision. Blindness is a condition where a person has any one of the following conditions after best correction. Matlab surgery ya kuch bhi corrections karne ke baad, if the person has a total absence of sight, bilkul sight nahi hai, drishti nahi hai, aur visual... excuse me ma'am, aapka PPT visible nahi hua hai yahan par abhi tak. One minute. You need to share your screen. Yeah. Sorry. Yes, ma'am. I'm sorry. So let's look at... Or Hindi mein bhi agar baat karenge toh achha. I'll try. Yeah. Let's look at the definition of visual impairment as per the RPWD Act, as it is one of the 21 categories of disabilities mentioned in the Act. Visual impairment has been characterized into two, blindness and low vision. Blindness is a condition where a person has any one of the following conditions even after best correction. Matlab surgery kiya ho, ye sab karne ke baad bhi person mein total absence of sight hai, bilkul drishti nahi hai. Ya unka dekhne ka shamata ya visual acuity is less than 3/60 or less than 10/200 in the chart. Jo aap chashma pehenne ke liye ya aankh ke test karne ke liye jaoge, tab you will be seeing a screen which in jahan pe bahut sara alphabets hoga different sizes mein. That is called as a Snellen chart. Wo alphabets mein hoga, E ke shape mein hoga, pictures mein ho sakta hai. So बेटर आई में से जितना दूर हो सकते हैं वो 6 meters या 3 meters से उसका डिस्टेंस मेजर करते हैं. फील्ड ऑफ विजन जो है, जो साइड से या सेंट्रल से जो देख सकते हैं, उसका एंगल 10 डिग्री के लेस होता है तो ये ब्लाइंडनेस के डेफिनेशन के अंदर आएगा. लो विजन मीन्स ए पर्सन हैज दिस कंडीशन, जो विजुअल एक्यूटी है वो 6/18, जो भी लेटर्स आप देखते हो 6 meters के डिस्टेंस में मेजर करेगा, उसमें हर एक लेटर्स के लिए एक साइज है, 60, 36, 24, 18, 12, 9, 6. सो 6/18 से ज्यादा, मतलब 6/18 से ज्यादा मतलब छोटा अक्षर जो है वो देख सकते हैं तो उसका विजन अच्छा है, लेकिन जो बड़ा बड़ा साइजेस है, जो 6/24, 6/60, 6/36 देते हैं, दे ऑल फॉल अंडर द लो विजन कैटेगरी. और फील्ड ऑफ विजन लिमिटेड है 40 डिग्री से 10 डिग्री तक, इतना फील्ड ऑफ विजन इज रेस्ट्रिक्टेड. सो दीज आर द टू डेफिनेशन. मैं ज्यादा टेक्निकली नहीं जा रही हूँ ताकि, क्योंकि for our children it is very difficult to do formal acuity test. In order to understand this, we need to have a quick recap, because I am not very aware how many of you know the structure of the eye and the function of the eye. Let's have a quick recap of the anatomy of the eye. The light, if you see the structure of the eye, you have an outer layer, an inner layer, the middle layer, and an outer middle layer and an inner layer and a outer layer. So here, if you see, the outer layer is cornea. Cornea is the glass transparent structure in our eye. The light enters through the cornea, which is a dome-shaped surface in front of the eye. From the cornea, the light will go to the pupil. It passes through the pupil. The amount of light jo pupil mein ja rahe hai, usko आयरिस जो कलर्ड पार्ट है आई आंख के अंदर, वो उसको कंट्रोल करता है. ज्यादा लाइट आए तो श्रिंक होता है और कम लाइट आते तो वो कॉन्ट्रैक्ट होता है. ये लाइट लेंस से, ये ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर है लेंस, यहाँ से ये रेटिना में जाएगा रिफ्लेक्ट होके. रेटिना, इट इज इन द बैक साइड ऑफ द आई, इट इज द सेंसिटिव नर्व लेयर ऑफ अवर आई. एंड इमेज यहाँ पे जो आएगा, जो हम देख रहे हैं, जो इमेज आएगा ये इन्वर्टेड होगा. वंस इट रीचेस द रेटिना विल गिव द सिग्नल टू थ्रू द ऑप्टिक नर्व. ऑप्टिक नर्व हमारा केबल जैसा होता है, जैसे टेलीफोन का घंटी बजता है ना, वैसे वो टेलीफोन केबल होता है, वैसे ये ऑप्टिक नर्व सिग्नल्स, ये नर्व के सिग्नल से जाएगा टू द बैक डार्क बैक ऑफ द ब्रेन वेयर विच इज कॉल्ड द विजुअल कॉर्टेक्स. यहाँ पे सिग्नल्स फॉर्म होता है और इमेज सीधा हमको
दिखता है. दैट्स हाउ वी सी द विजन. मैंने एक वॉच का पिक्चर वहां डाला है. सिंपल टर्म्स में इसको बताओगे तो कॉर्निया जो है, जो वॉच का ऊपर का ग्लास सरफेस है, जो लेंस है, जो लेंस जो अंदर है वो वॉच का फेस है, जो डायल दिखता है, नंबर है, वो वॉच का फेस जो है वो लेंस है, और जो अंदर का इनर वर्किंग ऑफ द वॉच है वो रेटिना है. ये आप हमेशा ध्यान में रखेंगे तो आई का फंक्शन हमको जल्दी समझने में इजी हो सकता है. वंस यू अंडरस्टैंड दिस, देन लेट्स गो ऑन टू द सी. सो आपको इसमें से मालूम हो गया कि देखना, सीइंग, दृष्टि, ये इट इन्वॉल्व्स द आई, आंख, द ऑप्टिक नर्व और फिर द ब्रेन. Damage to any one or all of this may reduce a person's ability to see. इसमें किसी में, आंख में या ऑप्टिक नर्व में या ब्रेन में कहीं पे भी डैमेज हो तो पर्सन का देखने की एबिलिटी कम हो सकता है या बिल्कुल भी नहीं हो सकता है. सो लॉस ऑफ विजन इन ए चाइल्ड और अ पर्सन इज द आईज आर नॉट वर्किंग सक्सेसफुली, ठीक से काम नहीं कर रहे आंख. इंफॉर्मेशन प्रॉपरली ब्रेन तक नहीं जा रहे हैं, इंफॉर्मेशन इज नॉट रीचिंग द ब्रेन. एक बार ब्रेन पर गया पूरा ठीक है, लेकिन ब्रेन पर गया लेकिन ब्रेन इज नॉट एबल टू मेक सेंस ऑफ व्हाट द आई सीज. ब्रेन को वो सिग्नल वापस नहीं दे रहे कि क्या देख रहे हैं. सो दिस इज व्हाट इज अ क्विक रिकैप ऑफ एनाटॉमी ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ द आई और हम कैसे देखते हैं. दिस इज हाउ चिल्ड्रन बेबीज ऑल्सो सी. इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड वी ऑल्सो नीड टू नो द रिस्क फैक्टर्स फॉर विजन लॉस. इसमें मैं ज्यादा नहीं जा रही हूँ क्योंकि शीला मैम हैज ऑलरेडी कवर्ड दिस, बट बाकी के सब डिसेबिलिटी के सेम वे विजन लॉस में भी फैमिली मेंबर्स कंसर्न होता है कि क्या है, बच्चा नहीं देख रहे हैं, ऑडिटरी ज्यादा टॉयज सुनने के बाद वो टर्न हेड टर्न करती है, या बर्थ के पहले माँ को कोई ड्रग्स दिया है, मतलब मेडिसिन के रूप में ज्यादा दिया है, अल्कोहल पिया है, प्रीमेच्योर बेबी है, ऑक्सीजन हॉस्पिटल में दिया, बेबी का बर्थ वेट बहुत कम था, बिलो 1 kg या 1.5 kg, चाइल्ड को मेनिनजाइटिस हुआ है, एनसेफेलाइटिस हुआ है, फीवर हुआ है, मदर को इन्फेक्शन हुआ है, जो आपने डेफ ब्लाइंडनेस में जाना है, ये सब रूबेला, साइटोमेगालोवायरस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, सिफिलिस, हर्पिस, ऐसा बहुत सारा इन्फेक्शन हुआ है मदर को, एनी काइंड ऑफ इन्फेक्शन विच वुड अफेक्ट द चाइल्ड. रूबेला बच्चे है तो आंख बहुत छोटा होता है, विजन में प्रॉब्लम होता है, माइक्रो ऑफ्थाल्मिया होता है, छोटा आंख होता है. फैमिली हिस्ट्री ऑफ विजन लॉस, एनी इनहेरिटेंस है, जैसे बेसिकली रेटिना में जो प्रॉब्लम होता है, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, यूजुअली फैमिली इनहेरिटेंस जैसे होता है. सो वेदर देयर इज एनी फैमिली हिस्ट्री ऑफ विजन लॉस, चाइल्ड को कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, सीशर्स है, एपिलेप्टिक फिट्स आता है, ब्रेन में डैमेज हुआ है, हाइड्रोसेफेलस है, ब्रेन बड़ा होता है ना, कुछ बच्चों का सर बहुत बड़ा होता है या कुछ बच्चों का बहुत छोटा होता है, ये सब अफेक्ट करता है विजन को. एनी अदर मेडिकल कंसर्न्स है चाइल्ड में, हियरिंग में प्रॉब्लम है, सर्बल पॉल्सी है, ऑटिज्म है, सो ये सब रिस्क फैक्टर्स होता है विजन लॉस के लिए. Now let's understand the visual system. Visual system जो है हमारे most complex body का most complex sensory system है. बाकी सब sensory system से vision is the most complex sensory system and it is the least mature system at birth. आपको ऐसा होगा कि जब जन्म होता है ना तो hearing more dominant होता है vision से. Vision also provides motivation to move and develop. जब बच्चे का विजन है तब जब आप टॉयज दिखाते हैं, जब लेटा हुआ है बच्चा तो बच्चा रीच करते हैं टॉयज लेने के लिए, तो तब ये मूव करता है ऐसा टर्न करने के लिए और इस साइड टर्न करने के लिए. सो दिस विल हेल्प इन द मोटिवेशन टू मूव एंड डेवलपमेंट इन द चाइल्ड. विजन इज ऑल्सो क्रिटिकल इन लैंग्वेज डेवलपमेंट, क्योंकि बहुत सारे डेफ ब्लाइंड बच्चों को विजन यूज साइन लैंग्वेज देखना,
लिप रीडिंग करना, फेशियल एक्सप्रेशंस देखना, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, ये सब के लिए विजन बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर डेवलपमेंट ऑफ लिटरेसी, लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. सो नॉर्मल विजुअल डेवलपमेंट मतलब ऐसा नहीं है कि सिंपली ब्राइटनेस, हाई कॉन्ट्रास्ट और लाइट देके. इट इज मोर इनटू डिटेल, इनटू पैटर्न्स, द एबिलिटी टू अप्लाई मीनिंग टू एन ऑब्जेक्ट और पिक्चर. जो भी देख रहे हैं उस, जैसे मैम ने दिखाया था, उस ऑब्जेक्ट को देखना, वो ब्रश को दिखाया था, वो ब्रश के पिक्चर देखा था उसको ब्रश करने के लिए. सो दिस इज वॉट इज कॉल्ड अस नॉर्मल विजुअल डेवलपमेंट. Now, to understand this, let's have a quick look again at age-appropriate visual milestones. This is some of the points that I have taken. Prenatal में बच्चे को 36 weeks में ही visual alertness हो जाता है. Soon after birth, the child can see approximately around 7 inches in distance and only sees basically forms black and white में. एक मंथ तक फिक्सेशन होता है सेंट्रल, स्टेडी एंड मेंटेन. देन दे स्टार्ट सीइंग कलरफुल टॉयज, कैन फॉलो मूविंग, मतलब माँ आ रही है, दूध का बॉटल लेके आ रही है, जो भी है दैट दे विल बी एबल टू सी. फोकसिंग इंप्रूव होता है, थोड़ा ध्यान से देखते हैं माँ के फेस को. 2 to 3 मंथ्स में बेबी स्टार्ट स्कैनिंग द रूम, पूरा रूम स्कैन करना देखते हैं, अपने आंख को ट्रेनिंग देता है, आंख को, नेक को मूव करने का, मसल्स को स्टेबल करने के लिए प्रमोट करता है. बट 4 to 6 मंथ्स थोड़ा आई हैंड कोऑर्डिनेशन आता है. दिस इज द बिगेस्ट डेवलपमेंट माइलस्टोन एट दिस एज. द चाइल्ड विल स्टार्ट पिकिंग अप ऑब्जेक्ट्स एंड मुंह पे लेके जाता है, सूंघता है, ये सब करता है. 6 महीने से 1 साल के अंदर सब बॉडी मूवमेंट, जैसे सिटिंग, क्रॉलिंग, पुलिंग अप, वॉकिंग, ये सब विजुअल सेंस से इंटेग्रेट करते हैं. मेरे को देख के वो टॉय ऊपर है तो उसको उठाना है, तो वो स्लोली चेयर को पकड़ के ऊपर लेने की कोशिश करेगा. तो दीज आर एक्टिविटीज और इंटेग्रेशन ऑफ विजुअल सेंस विद द डिफरेंट बॉडी मूवमेंट्स विच विल हेल्प इन आई हैंड कोऑर्डिनेशन. 1 से 2 ईयर के अंदर दे स्टार्ट लाइकिंग पिक्चर्स, कलरफुल पिक्चर्स, बुक्स, वो साइज, वो सब देखने में इंटरेस्ट दिखाएगा. 3 से 4 साल के अंदर वो जो टॉयज है, स्टैकिंग, अरेंजिंग, जो 1 से 2 साल के अंदर बर्तन किचन के अंदर आना, बर्तन से खेलना वगैरह वगैरह, ये सब बच्चे विजुअली देखने का, वो काम करना, इमिटेट करना, हंसने का इमिटेट करना, ये सब 3 से 4 साल के अंदर करेगा. अपना खुद का नाम भी या किसी लेटर्स को देखने के लिए इंटरेस्ट दिखाएगा. 4 से 6 साल के अंदर दे आर रेडी टू विजुअली रेडी टू बिगिन लर्निंग टू रीड, अल्फाबेट्स रिकॉग्नाइज करना, दूसरा सिंबल्स रिकॉग्नाइज करना, मूवमेंट जो आई ट्रैकिंग है वो कोऑर्डिनेशन विद हैंड एंड बॉडी हो जाता है, बॉल को डालना, उसको पकड़ना, कैचिंग द बॉल, थ्रोइंग, गोइंग बिहाइंड द बॉल, ये सब एक अक्यूट स्किल हो जाता है. दिस इज अ विजुअल माइलस्टोन फॉर ए चाइल्ड व्हिच हु डजंट हैव अ विजन प्रॉब्लम. नाउ बेस्ड ऑन दिस लेट्स लुक एट सम ऑफ द रेड फ्लैग्स फॉर विजुअल प्रॉब्लम, सम डेंजर मार्क्स. Bachcha is not looking at the face or bright object held close to the face by 6 weeks. Then there is certain problem. Wait for another 2 weeks and again look whether the child is looking. Eyes that are not looking normal. Some are crossed, turned in or out. They move in independently. Bahut hil raha hai aankh. These are some of the points that you have to look at. Not showing interest in or not reaching to pick up objects by 5 months. 5 महीने के अंदर बच्चा बहुत खेलना शुरू करता है. Whether the child is showing interest, बिल्कुल नहीं है. Not reaching out, this will also give you an indication. Turning or tilting head, कुछ turn करते हैं, tilt करते हैं head को कुछ देखने के लिए, that is also an indication. Erratic eye movements बहुत erratic है, मतलब एक इधर बहुत हिल रहा है. Looking at objects too closely, बहुत close जो भी सामान है उसको क्लोजली रख के देख रहे हैं, या ज्यादातर स्टिल ऑब्जेक्ट से ज्यादा मूविंग ऑब्जेक्ट्स को वो
बहुत ध्यान दे रहे हैं, ये सब विषय के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। क्या लर्निंग मोड प्रिफर कर रहे हैं, ऑडिटरी साउंड देने के बाद विषय यूज कर रहे हैं, टैक्चुअल हाथ में टॉय देने के बाद वो देखता है, ये सब आपको देखना पड़ेगा। प्रिफरेंसेस टू सर्टन कलर्स, कलर्स शायद वो जानते नहीं है कि कौन सा कलर है, लेकिन सर्टेन कलर टॉय में उसका ध्यान ज्यादा प्रेफरेंस होता है। सो वेदर यू शोइंग सर्टेन प्रेफरेंसेस, स्पेशली कॉर्टिकल विजुअल इंपेयरमेंट जो बच्चों का ब्रेन में अफेक्ट होता है, कॉर्टेक्स में, ऐसे बच्चे रेड येलो ऑरेंज ऐसे वाले कलर्स में ज्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं। वेदर पहले से बच्चे को ऑप्टिकल एड्स दिया है, वेदर दे आर यूजिंग इट प्रॉपरली, ऑप्टिकल एड्स मतलब ग्लासेस दिया है या कुछ सर्जरी किया है, ऑप्टिकल एड्स दिया है जो बच्चा यूज कर रहे हैं एंड अभी नहीं यूज कर रहे हैं, ये सब आपको ध्यान में देना पड़ेगा। बच्चे इज अनेबल और डिफिकल्ट टू मैच पिक्चर्स और लेटर्स, थोड़ा बड़ा हो गया स्टिल नॉट एबल टू मैच पिक्चर्स एंड लेटर्स एज पर द माइलस्टोन दैट वी सॉ बिफोर। Does not observe any objects that is above or below the head, चलते वक्त बंप करते हैं या सर पे टकराते हैं, ये सब हमको एक डेंजर देते हैं या रेड फ्लैग्स देते हैं कि बच्चे में विजुअल प्रॉब्लम्स है। इफ सच थिंग्स हैपन देन इट इज बेटर टू डू अर्ली आइडेंटिफिकेशन एंड इंटरवेंशन। So, early identification and early correction of these abnormalities will minimize the damage to the developing visual system. Hamara visual system jo develop ho raha hai, ye isme jo early correction ho kar sakte hain, to hamara bachche ka dekhne ka jo problem hai, wo hum minimize kar sakte hain. And functional assessment. Functional assessment is also equally important once the early identification has been done. It is a continuous collaborative process that combines observing. हमको observe करना पड़ेगा, meaningful questions से पूछ के, family से पूछ के, family का family के से story सुन के, मतलब बच्चे के बारे में सुन के, उसका individual skill analyze करके, अलग अलग behaviors को देख के, ये सब हम daily routine में activities के साथ हर सिचुएशंस में, मल्टीपल सिचुएशंस में और डिफरेंट सेटिंग्स में, मतलब अलग टाइम ऑफ द डे में, अलग दिन में, कब बच्चा इंटरेस्टेड है, वो सब देके हमको फंक्शनल असेसमेंट करना पड़ेगा। सो नेक्स्ट लेट अस गो टू फंक्शनल विजन असेसमेंट। फंक्शनल विजन असेसमेंट टू डिटरमिन व्हाट एंड हाउ द चाइल्ड सीज एंड व्हाट कैन बी डन to best facilitate learning through the visual sense. Visual sense अपना दृष्टि उपयोग करके बच्चा कितना देख सकते हैं और उनको ये देखने की क्षमता से कैसे उसका learning medium facilitate कर सकते हैं, this will be the main goal of our functional vision assessment. It should also supplement clinical findings and identify appropriate learning conditions to address child's needs. मतलब पहले से medical information है, clinical findings है, तो उस clinical findings को, मतलब दूसरे कोई problem से एक clinical findings को match करके हमको ये assessment करना पड़ेगा और learning conditions appropriately use करना पड़ेगा. This will also help to ensure that the child makes most of the sight they have. Maximum utility of vision, मतलब residual vision भी है, कम vision भी है, लेकिन बच्चे को कितना maximum vision use कर सकते हैं वो ये functional vision assessment द्वारा हम कर सकते हैं। और functional vision assessment एक time में करके बंद नहीं कर सकते, इसको periodically repeat करना पड़ेगा to understand how the child is using the vision. फैक्ट फाइंडिंग बिफोर द असेसमेंट, हमको मेडिकल इंफॉर्मेशन लेना पड़ेगा वेदर चाइल्ड का विजुअल इंफॉर्मेशन, विजुअल इंपेयरमेंट या उसके मेडिकल इंफॉर्मेशन से क्या प्रॉब्लम है, कैटरैक्ट है, ग्लोकोमा है, रेटिनल प्रॉब्लम है, लेंस में प्रॉब्लम है, ये सब मेडिकल इंफॉर्मेशन में मिल जाएगा। इसके अलावा वेदर द चाइल्ड हैज गॉट एनी अदर प्रॉब्लम्स लाइक एपिलेप्सी है, कुछ और ब्रेन में प्रॉब्लम है, ये सब मेडिकल इंफॉर्मेशन में आपको मिल जाएगा। Then developmental information, जो child का developmental milestone है, क्या बच्चा जो महीने में, 5 महीने में करना है वो किया है, ये सब information आपको पहले से parents से या teacher से या therapist से जो भी है उनसे बात करके हमको
मालूम करना पड़ेगा. ऑक्युलो मोटर फंक्शंस, आंख का फंक्शन, मतलब बाहर से देखने में आई प्रॉपर है, शेप प्रॉपर है, आंख का प्यूपल्स बराबर है या हिल रहा है, ऊपर कॉर्निया में ठीक है, ट्रांसपेरेंट है या कुछ व्हाइटिश है, ये सब आपको देखने में मालूम होगा. इंटरनली जो है वो आपको कई ऑप्थल्मोलॉजिस्ट या ऑप्थल्मोलॉजिस्ट या क्लिनिकल फाइंडिंग से ही मालूम होगा, लेकिन बाहर से देखने में आई का स्ट्रक्चर और आईलिड ऊपर है या नीचे है, ये सब छोटा आंख है, ये सब देखने में आपको मिल जाएगा ऑक्युलोमोटर फंक्शन से. Other than this, we have some additional considerations before we do assessment of children with deafblindness and multiple disability. ऐसा नहीं है कि हर एक deafblind multiple disability child के पास आप जाओ और तुरंत आप assessment करना शुरू करो. नहीं, there are many children who will be tactile defensive to what whoever you are. Maybe you have to first establish a rapport. जैसे बाकी सब के लिए, जैसे establish rapport with the child. दो तीन बार visit करो, देखो कैसे बच्चे खेल रहे हैं, how the child is playing, talk to family members, teachers, therapists, light perception है या नहीं, absence, light देख रहे हैं क्या नहीं, light on करते हो तो whether child is looking or नहीं, eye movement and position, आंख का movement है, eye का position कैसा है, unusual visual behaviors कैसा है, मतलब covers the eye, closes one eye, finger gazing, ऐसा करते हैं ना flicking, फिर excessive blinking करता है बच्चे, doesn't follow moving objects, holding books close, ये सब it means that the child has got some vision, इसलिए वो ये सब कर रहे हैं. So these are some unusual visual behaviors which will give you and prior information की बच्चे में meaningful कहीं पे vision है. Controlled environment, this is very important. Whether familiar है या unfamiliar जगह पे आप ये assessment कर रहे हो, लेकिन जो unfamiliar place है तो बच्चा cooperate नहीं करेगा करने के लिए. Then light, position of the light, type of light क्या use कर रहे हो, क्या auditory sounds use कर रहे हो, क्या visual target use कर रहे हो, ये सब बहुत important है controlled environment में for children with deafblindness and multiple disabilities. What are the type of visual stimuli that you use? Visual targets, stimulation, हर बच्चे में different causes of visual impairment जो होता है हर बच्चे में अलग हो सकता है. कुछ बच्चे में light better होता है, कुछ बच्चे में worse होता है. Some children get highly distracted with too much of light. उसको hypersensitivity, light sensitivity, hypersensitivity बोलते हैं. मतलब एक room के अंदर आ जाएगा तो पूरा color वगैरह book बुक सब देख के या टू मच ऑफ कलर्स देख के दे विल गेट हाईली डिस्ट्रैक्टेड. कुछ बच्चे हैं हु आर हाइपोसेंसिटिव, दे विल जस्ट लुक एट दोस थिंग बट विल नॉट शो एनी इंटरेस्ट. यहाँ थोड़ी देर के लिए देखेगा उसके बाद नजर हटा देगा. सो टाइप ऑफ विजन स्टिमुलाई जो यूज करते हैं, एल्बिनो बच्चे हैं, एल्बिनिज्म जो बच्चे हैं, दे विल नॉट रिस्पॉन्ड वेरी क्विकली टू टू मच ऑफ लाइट बिकॉज दे के नॉट, दे आर वेरी लाइट सेंसिटिव. सिमिलरली ब्राइट कलर्स, फेमिलियर ऑब्जेक्ट्स, टू मच ऑफ विजन क्लटर, मतलब बहुत सारे टॉयज और वो है, तो दिस विल बी अ ग्रेट डिस्ट्रैक्शन फॉर चिल्ड्रन विथ कॉर्टिकल विजुअल इम्पेयरमेंट. उनको तो इतना विजुअल क्लटर रखना बहुत डिफिकल्ट होगा विजन असेसमेंट में. सो इट इज ऑलवेज इम्पॉर्टेंट दैट वी लुक एट वॉट टाइप ऑफ विजन स्टिमुलस इज यूज. Language used in the assessment. जो language हम use कर रहे हैं, whether the child को समझ में आ रहा है, so that is also very important. Then importance of position. Very important is positioning. Positioning is for especially children with cerebral palsy, having deafblindness and cerebral palsy. Careful attention to child's physical position will increase the visual performance of the child. It should be the first priority, postural security. If we are showing something and the child is falling against gravity, then uska visual attention ya visual dekhne ka jo cheez rakha hai wo hat jayega, kyunki uska sar ya head control nahi hai, neck control mein nahi hai, to jiske wajah se bacche ka vision ke visual use aur visual stimulations jo ho raha hai wo nahi ho payega. Aap ek example main de sakte ho, aap khud apne aap
आपके टोस में खड़े होके एक बुक हाथ में रख के आप चल के पकड़ के देखना, चल के पढ़ के देखना, रीड द बुक स्टैंडिंग ऑन योर टोस एंड वॉकिंग या होल्ड. You will find that it will be very difficult for you to balance your body as well as looking at the or reading the book. So this is the same way how a child with postural problem will also have when you do not concentrate or keep priority of postural security. जेस्चर्स, आप क्या जेस्चर्स यूज रहे, फेशियल एक्सप्रेशंस यूज कर रहे हो, ये सब बच्चे के विजुअल कैपेबिलिटीज के अंदर है, बच्चे के विजन के सामने है. आई मीन कैपेबिलिटीज दैट इज व्हाट एवर द चाइल्ड इज एबल टू सी उसी के अंदर है. सटिलिटी ऑफ चाइल्ड्स रेस्पॉन्स, ऑब्जर्वेशन स्किल्स मस्ट बी फाइन ट्यून्ड वाइल असेसिंग चिल्ड्रन विद डेफब्लाइंडनेस एंड मल्टीपल डिसेबिलिटीज. इन बच्चों में कभी कभी इनविजिबल रेस्पॉन्स आएगा आपको. फॉर एग्जाम्पल, आपको ऐसा नहीं है कि बच्चे देखना चाहिए टू गेट अ रेस्पॉन्स फ्रॉम द विजुअल रेस्पॉन्स फ्रॉम द चाइल्ड. नो, इट कुड बी कभी रेस्पिरेटरी मूवमेंट, मतलब ब्रीथिंग थोड़ा ज्यादा हो सकता है, हेवी ब्रीथिंग होगा, मसल टोन इंक्रीज होगा, वोकलाइजिंग, कुछ आवाज करेगा बच्चा, या स्लाइट बॉडी मूवमेंट देगा. ये सब आपको इंडिकेट करता है कि बच्चा, चाइल्ड इज एबल टू सी समथिंग बट इज नॉट एबल टू रेस्पॉन्ड बाय लेटिंग यू नो दैट इट इज विजुअली सीइंग द ऑब्जेक्ट और द लाइट और द थिंग. रेस्पॉन्स पैटर्न इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. विजन मे और मे नॉट be the main response pattern for a child with cortical vision impairment hai ya deaf blindness hai, to response pattern thoda difficult hoga. Vision pehla nahi use karega, koi bhi object hum rakhenge to shayad pehle leke muh mein rakhega, uske baad touch karega with an object. So kabhi kabhi smell karega. So this would be a different response pattern by the child. So first it should be that when a child interacts with an object, it need not be that first what sense is being used by the child first when interacting with an object, that is important as a response pattern. What are the materials used for assessment, whether it is optimal for the child, whatever materials that hum use kar rahe, whether the child is familiar, it is the child's favorite object or toy that we are using, ya day to day routine mein use kar rahe aise wale material hai, ye sab aapko dhyan mein rakhna padega. Then communication and test limitations, this is also very very important. Communicate, bachcha less attentive hai because of reduced vision or because the child has got some cognitive disabilities. क्यों बच्चा एसोशल है, सोशलाइज नहीं कर रहे हैं, वाई, वेदर ही कैन नॉट सी, और इज इट बिकॉज ड्यू टू सम न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, वेदर नॉट रेस्पॉन्डिंग टू प्रॉम्प्ट बिकॉज द विजुअल प्रॉम्प्ट्स, बिकॉज द चाइल्ड कैन नॉट कॉम्प्रिहेंड लैंग्वेज और ही और शी कैन नॉट सी. ये सब कम्युनिकेशन एंड टेस्ट लिमिटेशन में आपको ध्यान रखना पड़ेगा. अगेन, ये सब आपको असेसमेंट करना पहले से ऑप्टिकल एड यूज करके करना पड़ेगा, और इफ ड्यूरिंग अर्ली आइडेंटिफिकेशन आपको लगता है इसको ऑप्टिकल एड यूज होगा, सो इट्स ओनली आफ्टर यूजिंग दीज ग्लासेस और ऑप्टिकल एड और ग्लासेस यू कैन स्टार्ट डूइंग द असेसमेंट. और लास्ट में आपको वेट करना पड़ेगा बच्चे के रेस्पॉन्स के लिए. डेफ ब्लाइंड बच्चे और मल्टीपल डिसेबल बच्चे में बहुत टाइम लगता है, सो यू हैव टू वेट, डोंट गो क्विकली ओवर ईच असेसमेंट्स. Now let's look at the elements of functional vision. क्या क्या हमको देखना पड़ेगा? Very simple ones. Visual based reflexes. These are motor responses. Specific types of sensory inputs से बच्चे का motor आंख का motor responses कैसा है? That is important. Blinking, मतलब certain reflexes are present at birth, while others complete their development in the first 6 months of life. So pupillary response, infant blinks at sudden appearance of a bright light. Bright light aap dikhate to bache ka blinking hota hai, and similarly pupillary, aap pupil dekhoge to light ke wajah se wo
श्रिंक हो जाता है, उसके थोड़े देर के बाद लाइट निकालोगे तो प्यूपल वापस उसके साइज में जाता है. सो दिस इज विजुअल रिफ्लेक्सेस जो हम देख सकते हैं. दिस इज यंग बेबीज में हम दिस इज द फर्स्ट टेस्ट दैट वी कैन डू टू आइडेंटिफाई वेदर देर इज एनी परसेप्शन ऑफ लाइट और एब्सेंस ऑफ लाइट. नेक्स्ट इज विजुअल एक्विटी, जो डिस्टेंस मेजर करते हैं, जो नजदीक में देखने और दूर में देखने का क्षमता जो बच्चे में है, फाइन डिटेल्स देखने में. लेकिन ये जो मैंने दिखाया यहाँ पे, ये सब थोड़ा कॉग्निटिवली स्किल्ड बच्चों को करने के लिए इजी है, बट वी कैन ऑल्सो यूज इट फॉर डेफ ब्लाइंड मल्टीपल डिसेबल्ड चिल्ड्रन. लेकिन फॉर्मल असेसमेंट्स, ग्रेटिंग एक्विटी, सिंबल आइडेंटिफिकेशन, डिस्टेंस, कॉग्निटिव स्किल्स अच्छा है तो वी कैन यूज दिस. बट अदर देन दैट, इनफॉर्मल असेसमेंट एक्विटी इज मोर डिजायरेबल फॉर चिल्ड्रन विद सिवियर मल्टीपल डिसेबिलिटीज एंड डेफ ब्लाइंडनेस. जितना प्रेजेंटेशन ऑफ उनका फेवरेट टॉय, ये उसको दूर में, कितनी दूर में वो देख के उसको इंडिकेट करता है, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट. सी फॉर एग्जाम्पल, इफ द चाइल्ड कैन सी दैट ऑब्जेक्ट एट हाफ एन इंच का ऑब्जेक्ट एट अ सर्टन डिस्टेंस, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट दैन सेइंग दैट व्हाट दैट चाइल्ड इज एबल टू सी, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट दैन लुकिंग एट वो 6 meters में इतना दूर देख सकते हैं या 3 meters में इतना दूर देख सकते हैं. इट इज इम्पॉर्टेंट दैट द चाइल्ड इज एबल टू सी, दैट विल गिव यू एन इनिशियल आइडिया. उसके बाद देन वी कैन स्टार्ट लुकिंग एट व्हाट आर द साइज, कलर, शेप, कितना दूर रखे वो देख सकते हैं, वो सब आप देख सकते कैन डू इन द इनफॉर्मल असेसमेंट. These are some of the distance visual acuity tests that they do for children with 2 to 4 years of age and 4 to 2 years of old. These are all LIA charts. इसमें आप पूछ सकते हैं कि if it is a deaf blind child, hearing impairment है, तो कैसे बच्चा बताएगा? We can show these big charts and the small symbols and ask the child to point out कि कौन सा picture वो देख रहे हैं. That will give an idea about कितने distance में बच्चा देख सकते हैं. एंड फॉर चिल्ड्रन हु आर नॉट फेमिलियर विद दी सिंबल्स, इट इज बेटर टू पहले आप उनको सिखा दो ये सिंबल्स, उसके बाद हम ये टेस्ट कर सकते हैं. विजुअल फील्ड, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आपने विजुअल इंपेयरमेंट के डेफिनेशन में देखा विजुअल एक्विटी और विजुअल फील्ड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. Especially children with congenital glaucoma, जन्म से glaucoma होता है जो आंख का प्रेशर बढ़ता है, जिसके वजह से साइड का और सेंट्रल का विजन अफेक्ट होता है, पेरिफेरल विजन, फील्ड ऑफ विजन जो है वो अफेक्ट होता है. द एरिया योर चाइल्ड सीज टू द साइड्स एबोव बिलो आर नोन एज द पेरिफेरल एरियाज ऑफ विजन. फॉर्मल टेस्ट अगेन बहुत मुश्किल होता है, इसलिए हमको खेल द्वारा, प्ले द्वारा बच्चे का फील्ड ऑफ विजन हम असेस कर सकते हैं. इस पिक्चर में आप देख रहे हो बच्चा एक ऑब्जेक्ट में कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, देख रहे हैं, और साइड में से एक दूसरा चीज टीचर लेके आ रहे हैं. अगेन थोड़ी देर में इफ द चाइल्ड टर्न्स टू सी दिस ऑब्जेक्ट, दैट मीन्स द वी कैन मेजर कि कितने एंगल तक वो बच्चा वो टॉय को देख लिया. सो यूजुअली इट इज डन विद 2 people. एक पर्सन बैठ के नहीं कर सकते, क्योंकि इफ इट इज अ चाइल्ड हुम यू आर होल्डिंग ऑन योर लैप ड्यू टू पोस्टोरल प्रॉब्लम, देन देयर शुड बी समबडी एल्स हु इज डूइंग इट, आइदर द मदर, अनदर पर्सन शुड सिट इन द फ्रंट एंड रिकॉर्ड एंड सी वेदर द चाइल्ड्स आई मूवमेंट्स आर ऑल्सो मूविंग टुवर्ड्स द ऑब्जेक्ट. सो ऑल दिस विल हेल्प यू इन डूइंग द विजुअल फील्ड असेसमेंट. विजुअल फिक्सेशन, द एबिलिटी टू लॉक वन्स गेज ऑन ए विजुअल टारगेट, एक टारगेट या कुछ देर तक फिक्सेट करते हैं. जो शीला मैम ने पहले बोला अटेंशन, जो स्पैन नहीं है, जो फिक्सेट करते हैं थोड़ी देर के लिए, दैट विजुअल अटेंशन एक बार मिल गया, देन द चाइल्ड विल फिक्सेट ऑन द ऑब्जेक्ट और द टॉय. बाय 6 months ऑफ डेवलपमेंट एज both eyes should show strong teaming during fixation. लेकिन if it is a child with visual impairment, fixation में लाइट सोर्स या ऑब्जेक्ट में फिक्सेशन करने में प्रॉब्लम होगा, स्पेशली चिल्ड्रन विद निस्टैग्मस. निस्टैग्मस इज चिल्ड्रन, जो आपने देखा हो बहुत सारे बच्चों का आंख हिलता होगा ऊपर पेंडुलम जैसे या हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल. सो ऐसे वाले बच्चों में एक जगह पर फिक्सेट करने में प्रॉब्लम हो सकता है. सिमिलरली शिफ्टिंग ऑफ गेज, एबिलिटी ऑफ द आई
टू रिलीज फिक्सेशन, एक चीज से दूसरे चीज, एक सामान से दूसरे सामान तक देखने के लिए उसका गेज शिफ्ट होता है, दैट इज कॉल्ड शिफ्ट ऑफ गेज. इट इज ऑल्सो ए प्री रिक्वेस्ट फॉर कम्युनिकेशन, फॉर मेकिंग विजुअल चॉइसेस. ठीक है, मुझे ये टॉय नहीं चाहिए, मुझे ये टॉय चाहिए. दिस इज इंपॉर्टेंट. शिफ्टिंग ऑफ गेज इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द चाइल्ड टू शो प्रिफरेंसेस एंड कम्युनिकेटिंग टू अस दैट ही डजंट लाइक दिस टॉय, आई वॉन्ट दिस टॉय और दिस ऑब्जेक्ट. कलर विजन विच इज इम्पॉर्टेंट, अगेन पार्टिसिपेशन. देर आर बहुत सारा फॉर्मल टेस्ट होता है, इशिहारा, कलर प्लेट्स, वो सब जो मैं अभी दिखाऊंगी आपको, ये फॉर्मल टेस्ट है. लेकिन अगेन छोटे बच्चे जो डेफ ब्लाइंड है, मल्टीपल डिसेबिलिटीज है, इस इनमें कलर विजन चेक करना अगेन इज वेरी डिफिकल्ट. बट इट इज ऑलवेज वी कैन ईजिली अंडरस्टैंड बाई लॉट्स ऑफ ऑब्जर्वेशन या रिपीटेड पीरियोडिकल ऑब्जर्वेशन की कौन से टॉय पर वो ज्यादा ध्यान देते हैं, वेदर टॉय के वजह से या उसके कलर से. इफ इट इज द कलर, शैल वी स्टार्ट शोइंग अनदर टॉय विद द सेम कलर. सो ऐसे प्रिफरेंस वेदर द चाइल्ड टर्न्स हिज अटेंशन टू द डिफरेंट टॉय बट विद द सेम रेड कलर, देन दैट मीन्स द चाइल्ड इज एबल टू अंडरस्टैंड कलर. So that is, in that way we can, we'll be able to find out ki which color the child is interested. Maybe the child will not be able to, if the child's cognitive level is not good, child will not be able to label that ye red hai, ye blue hai, ye yellow hai. But match kar sakte hai do cheez. There was a child who, whenever we ask, pehle jab assessment karte ki lal color dikhana, then the child would never say show the red color. But what he would do is, he would just go and take a tomato and come and show. That means he related the red color with the tomato. He knew that tomato is red in color. So that is what, how we do the assessment for children who is not able to communicate to us ki verbally that they know this color, red or blue or orange or green. And there are some children, cortical visual impaired children, who show certain preferences like red, orange, yellow. Aise preference karta hai. Their vision stimulated, vision stimuli is, vision is stimulated more when we use these colors for their assessment. This is Ishihara test for color blindness. Jo thoda cognitively good bacche jo numbers jante hain, wo sab ke liye hum use kar sakte hain. Aap dekhoge to top लेफ्ट में 25 नंबर है और राइट में 29 है, फिर मिडिल में 45 है और राइट में 56 है, एंड बॉटम पिक्चर में आपको 6 है और 8 है. लेकिन कलर ब्लाइंड पर्सन है तो लेफ्ट में 25 दिखेगा लेकिन उनको शायद स्पॉट्स दिखेगा ये 29 के जगह में. सिमिलरली आप ये 45 कुछ लोगों को स्पॉट्स दिखेगा और कुछ को 56 नंबर दिखेगा. सो इट इज द लाइट कलर जिस बॉटम में स्पॉट्स दिखेगा, कुछ बच्चों को बिल्कुल समझ में नहीं आएगा कि उसके अंदर क्या नंबर और न्यूमेरिकल नंबर दिया है. सो दिस इज हाउ दे डू द इशिहारा टेस्ट फॉर कलर ब्लाइंडनेस. कॉन्ट्रास्ट सेंसिटिविटी इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. एबिलिटी ऑफ ए चाइल्ड टू डिटेक्ट differences in grayness and between objects and their background. That is how clearly your child can see the elements of an image. यहाँ पे आप देखोगे तो एक contrast black surface में दो size के object रखा है, colorful squares और छोटा छोटा button. So we, let's look at which object the child reaches out. That will help us in identifying. इसमें आपको contrast, कलर और साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट भी आपको विजुअली जो बच्चा देख पा रहा है वो आपको असेस करने में इजी हो जाएगा. देन इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट दैट की कॉन्ट्रास्ट सेंसिटिविटी में प्रॉब्लम है, इट विल लीड टू डिफिकल्टी इन फेशियल रिकग्निशन, पिक्चर और सिंबल आइडेंटिफिकेशन और एबिलिटी टू विजुअली लोकेट एन आइटम फ्रॉम ए ग्रुपिंग. बहुत सारे चीजों में से एक चीज उठाना, उसमें ये सब करने में बच्चे में प्रॉब्लम हो सकता है. इवन फेशियल एक्सप्रेशंस, मतलब डेफ ब्लाइंड बच्चों में आपको लिप रीडिंग देना है, साइन लैंग्वेज, विजुअल कैपेबिलिटीज जो है वो सब कॉन्ट्रास्ट सेंसिटिविटी में प्रॉब्लम है तो चाइल्ड विल हैव डिफिकल्टी इन अंडरस्टैंडिंग दिस. विजुअल ट्रैकिंग, आईज फॉलोइंग ए मूविंग ऑब्जेक्ट.
एक कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट है उसमें बच्चा कैसे उसका मूवमेंट देख रहा है. आप एक बॉल फेंक रहे हैं तो एक डिस्टेंस तक बच्चे देखेगा, उसके बाद वो नहीं देख रहे. सो यू विल बी एबल टू असेस कि कहां तक बच्चा देख सकते हैं ये मूविंग ऑब्जेक्ट, वेदर इट इज वेरी क्लोज बाय और इफ इट इज एबल टू, इफ द चाइल्ड इज एबल टू वॉक एंड हैज गॉट सम रेसिडुअल विजन, इफ द बॉल इज गोइंग आफ्टर पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम द चाइल्ड विल स्टैंड देयर एंड लुक कि कहां गया बॉल, लेकिन उसको दिखाई नहीं देगा. दिस इज इंपॉर्टेंट एज maintaining fixation on the object that happens to be in this moving in this space. For assessing this, we can also look at a picture. आप देख रहे हो जहाँ पे एक bottle, आप खुद घर पे बना सकते हो. Parents can do it at home. Bottle के अंदर आप color डाल सकते हैं. Usually oil, जो नारियल का तेल है या baby oil है वो डालो और थोड़ा पानी डालो, उसमें थोड़ा सा cooking color जो है वो डाल दो, light color, और उसके अंदर बहुत सारा beads और वो सब डाल के उसको move करो और आप देखो कि बच्चे का movement कैसे चल रहा है. These are some of the things that we can do for assessing the child's visual tracking. Visual scanning, shifting gaze from one object to another in a visual search pattern is called a scanning. It is एक लाइन में जो चीज रखा है उसको एक से दूसरे तक कैसे स्कैन करते हैं. मतलब आपने दो तीन सामान रखा है, चॉकलेट रखा, बच्चा चॉकलेट को उठाते हैं, दैट मींस अ चाइल्ड हैज स्कैन द होल आइटम्स विजुअली इन ए लाइन. Similarly, while doing this assessment, it is important that if the child has got postural security, to make the child proper position, and uske baad aapko scanning ka assessment karna padega. So you will be able to see ki how the child is using the vision to scan these objects. Depth and figure ground perception again requires, it requires both binocular vision. This is more important for orientation and mobility. Chalne phirne mein both eyes must team together to achieve three-dimensional visual fusion. There are many functional opportunities to observe a child's ability to discern depth. Matlab bahut sara task aap kar sakte hain. For example, is picture mein dekhoge to bahut sara toys hai, lekin is child ko spoons vagaira dekhna bahut pasand hai, spoons lena bahut pasand hai. So figure ground perception, the ability to discern an object from its background. Pura background mein ye toys ke andar se usne khali spoons ko uthaya jo uska favorite toy hai, that will give you an idea about perception. Again, chalne ke time whether the child is hesitating to put his foot forward could be some reason ki child's vision problem hai, depth perception mein problem hai, which is making it difficult for the child to move. So these are some of the assessment procedures which we need to do to understand the perception. Cognitive skills, vision cognitive skills in so both discrimination and problem solving. Isme aapko maine ye bhi hum ghar mein hi kar sakte hain, bahut sara cheez rakha hai aur usme se aap pictures of apple rakha hai, orange rakha hai aur vegetables rakha hai, and matching the picture with the object, that is more important. That is, that will give you a visual discrimination of what the child is able to see. The ability to recognize details in visual images is called as visual discrimination. And problem solving, puzzles, ऊपर जो कार्ड्स रखा है, इस कार्ड में आप देखोगे तो अलग अलग नंबर्स है, ये घर में आपके पास होगा उनो कार्ड्स, इसमें से आपको कलर्स का यूज कर सकते हैं, नंबर अल्फाबेट्स ये सब देखने में यूज कर सकते हैं. सो टेक्सचर मैचिंग, कुछ स्टूडेंट्स के पास टेक्सचर टैक्टाइल भी दे सकते हैं, आप कलर भी दे सकते हैं, इस हिसाब से डिस्क्रिमिनेशन कैसे करते हैं विल बी एबल टू अंडरस्टैंड. Visual motor coordination, it encompasses both the skills of fine and gross motor coordination. Fine motor और ग्रॉस मोटर का स्किल डेवलप होना चाहिए. द स्किल्स ऑफ विजुअल डायरेक्टेड रीचिंग, स्टैकिंग, ओपनिंग, क्लोजिंग, ढक्कन को खोलना, ढक्कन को बंद करना, स्टैक करना टॉयज को एक के ऊपर रखना, दीस आर एंड रिमूविंग ऑब्जेक्ट्स, ऑल दीस आर इंक्लूडेड इन द विजुअल फाइन मोटर कैटेगरी. इस पिक्चर में आप देखोगे तो कुछ अल्फाबेट्स दिया है, कलरफुल अल्फाबेट्स, एंड
how the child is picking out from a grains of rice grains ke andar se. This will help you. It is fine motor category. Then kicking a ball, climbing a step, all these are visual gross motor coordination activities, movement activities. Aankh mein dekhte hain aur simultaneously motor activity bhi kar rahe hain. So visual motor activity dono saath mein hota hai. So this is also very important while assessing functional assessment of children with visual impairment of blind and multiple disabilities. Then visual imitation. Visual imitation, posture again important rakhna hai. It is facial expression dekhe, familiar action dekhe, toys ko shake karke, kya teacher ka face dekhe haste hai ye bachcha. This is visual imitation of the child. How the child is doing the imitation, observe kar rahe hai, fixate kar rahe hai, aur uske baad wo smile kar rahe hai. This is visual imitation. Then visual patterns. बीट्स को स्ट्रिंग करना, कैसे वो स्ट्रिंग करते हैं, मतलब टैक्चुअली और विजुअली देख के पैटर्न करते हैं या पैटर्न्स को ट्रेस करते हैं, पिक्चर्स में ट्रेस करते हैं. ऑल दीज स्टोरी पिक्चर्स जो मैम ने पहले दिखाया था उनके स्लाइड में स्टोरीज है, उस स्टोरीज को सीक्वेंसिंग कैसे करते हैं. छोटे डॉग से वो बड़ा डॉग हो गया, एक कैटरपिलर से एक बटरफ्लाई हो गया, तो ये पिक्चर्स के हिसाब से वो कैसे सीक्वेंसिंग करता है देखना, ये सब इज इम्पॉर्टेंट फॉर फंक्शनल असेसमेंट. फाइनली विजुअल प्रोसेसिंग, इट नीड्स ए ग्रेट डील ऑफ एनर्जी. सो हमको हर बहुत टाइम ऑब्जर्व करना पड़ेगा. एंड आई वुड ऑल्सो सजेस्ट दैट कि हर एक टाइम जब हम कर रहे हैं तो वीडियोस लेना वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यू कैन गो बैक इनटू द वीडियो एंड लुक एट हाउ द चाइल्ड वाज यूजिंग हिज विजन, वेदर ही वाज यूजिंग थ्रू विजन और वाज यूजिंग थ्रू अदर सेंसरी इनपुट्स. एक मल्टी डिसिप्लिनरी टीम अप्रोच चाहिए असेसमेंट के टाइम में. हर लोग, फैमिली को, पेरेंट्स को, मदर को बैठना पड़ेगा, फादर को, टीचर को, थेरेपिस्ट हो साथ में, देन इट विल बी इजी फॉर डूइंग द असेसमेंट. हमेशा बच्चे में फटीग होता है, टायर्डनेस होता है. चाइल्ड में फील टायर्ड, स्पेशली चिल्ड्रन विद सेरेब्रल पॉल्सी, चिल्ड्रन हैविंग एपिलेप्सी, मेडिकेशन लेता है जिसके वजह से वो जल्दी सो जाता है, नींद आ जाता है, या देयर आईज आर ऑलवेज ड्रॉपिंग. सो इस टाइम वेदर आप उस टाइम आपको उसको असेसमेंट करने के लिए जाओगे तो इट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू टू गेट द प्रॉपर results. इसलिए आपको breaks देना पड़ेगा. You have to give intermittent breaks and then do the assessment. Head support, play में या काम करते वक्त या जो भी है, head support देना पड़ेगा हमेशा. जो मैंने पहले बताया, positioning is very important. Try different types of position. हर different positions try करो. जैसे supine position में, prone position में, lying position में, sitting position में, वो आप खुद कर सकते हैं. जैसे मैम ने बताया, आप खुद child बन सकते हो. एक object को रखो, आप लेट के देखो उस object को, फिर एक table पे रखो, लेट के वो table पे वो object को देखो, कैसे वो दिखेगा, उस इसी तरफ वो बच्चे को भी दिखेगा. It will not be the same if you lie down and see the object, stand and see the object, है ना. So ऐसे बच्चों को different positions में आपको देखना पड़ेगा. Fine motor vision skills. If supposing the child has got cerebral palsy, fine motor mein problem hai, then the child is doing too much of strain, muscle tone ज्यादा use कर रहे हैं, बहुत spasm हो रहा है जब आप vision के skills कर रहे हो, तो it is better कि आप दोनों अलग अलग से करने कर रो, do it separately until you find that the child is ready and you integrate it if possible. Familiar और रियल ऑब्जेक्ट्स, बॉटल, बॉल, प्लेट, टॉय, कप, स्पून, फेवरेट टॉय ऑफ द चाइल्ड. हर जो बच्चे को फेमिलियर है, रोज यूज करता है, रूटीन में यूज करता है, अपने घर में यूज करता है, ये सेम फेमिलियर रियल ऑब्जेक्ट्स आपको यूज करना पड़ेगा, क्योंकि फेमिलियरिटी एंड सिंप्लिसिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन यू डू द असेसमेंट. यूजिंग ऑफ ब्राइट कलर्स, अगेन कलर्स में ब्राइट कलर्स यूज करना, कॉन्ट्रास्टिंग सिंपल बैकग्राउंड जो मैंने दिखाया था, सिंपल बैकग्राउंड में टू मच ऑफ विजुअल क्लटर नहीं रखने का, टू मेनी टॉयज मत रखो, और यूज टॉयज ऑफ डिफरेंट शेप्स साइजेस, ये सब यूज करके आपको असेसमेंट करना पड़ेगा. फिर अलाउ फॉर अ वेराइटी ऑफ बिहेवियर्स टू डेमोन्स्ट्रेट ए माइलस्टोन. हर एक बिहेवियर, वेदर हियरिंग, टच,
टैक्टाइल टच स्मेल ये सब बिहेवियर्स कर रहे हैं, ये सब आपको देखना पड़ेगा. रेपिटेशन, हर बार बार रिपीट करो सेम टॉय से, सेम ऑब्जेक्ट से रिपीट करो अंटिल यू गेट द डिसाइड ऑब्जेक्टिव. अगेन विजन इज बेस्ट यूज्ड व्हेन पेयर्ड विद अनदर सेंसरी सिस्टम. ऑलवेज हम दूसरे सेंसरी सिस्टम्स को इंटेग्रेट करके आपको विजन का असेसमेंट करना पड़ेगा. इफ यू डू दैट देन यू विल डेफिनेटली गेट अ वेरी गुड असेसमेंट रिजल्ट. बट ऑलवेज रिमेम्बर ये एक बार में असेसमेंट नहीं हो सकता है, इसको पीरियोडिकली करना पड़ेगा. हर डेली एक्टिविटी में, रूटीन में ये सब देखे करना पड़ेगा. एग्जाम्पल इफ इट इज नॉट बीन डन एट द सेंटर, इफ द चाइल्ड इज कमिंग होम बेस्ड में पेरेंट्स को बताओ, ऑब्जर्व करो. ये सब करने के बाद ओनली यू विल बी एबल टू गेट ए प्रॉपर विजुअल असेसमेंट. अगेन विजुअल असेसमेंट करते वक्त आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि क्लिनिकली इफ द चाइल्ड्स विजन इज प्रोग्रेसिव लॉस है या लॉस ऑफ विजन हो सकता है, देन इट इज बेटर कि फंक्शनल असेसमेंट रिपीटेडली करे, मतलब वंस इन सिक्स मंथ्स और विदिन ए ईयर के स्पैन में आप करते रहे ताकि यू गेट अ डिफरेंट विजन असेसमेंट रिजल्ट. So I think I am almost done with my presentation. Thank you very much, and I hope that you are all able to understand what I was trying to say. I know it is too much clinical information, jada nahi diya maine. I've only given the important aspects that we look for during functional assessment of children with deaf blindness. But all this will be possible only through play and activity. Thank you very much. Thank you, ma'am. It was very wonderful session, and you have explained बहुत सरल भाषा में. I think सबको समझ में आया होगा कि low vision से related issues, assessment, और जो deaf blind बच्चों के लिए जब हम काम करना शुरू करते हैं तो जो process है सबसे पहले समझने का कि assessment किस तरीके से किया जाता है, ये सारी चीजों में समझ में आया होगा. और मेरे पास ज्यादा सवाल तो अभी नहीं आए हैं, पर जो मेन चीज एक सवाल है, व्हाट इज निस्टैग्मस, और जिन बच्चों को निस्टैग्मस होता है क्या वो बच्चे देख सकते हैं, ये सवाल था. यस, निस्टैग्मस इज इराटिक आई मूवमेंट्स जो होता है. आपने कहीं कभी देखा होगा बच्चों का आंख हिलता है, जो हमारे क्लॉक के पेंडुलम होता है ना उसके जैसे आंख हिलता है, और कभी कभी हॉरिजॉन्टल होता है, कभी कभी वर्टिकल होता है. इट इज इराटिक आई मूवमेंट्स. यस, दे विल बी एबल टू सी, बट जैसे मैंने बताया इट विल टेक सम टाइम फॉर देम टू फोकस एंड फिक्सेट ऑन एनी ऑब्जेक्ट, क्योंकि ये हिल रहा है और आप कभी ऑब्जेक्ट को दिखा रहे हैं या ये मूव कर रहे हैं ऑब्जेक्ट को, देन इट विल बी डिफिकल्ट फॉर देम टू फिक्सेट ऑन द ऑब्जेक्ट. अदरवाइज दे डेफिनेटली हैव विजन, इट इज नॉट दैट दे डोंट हैव विजन. रेता, आई हैव वन क्वेश्चन, कैन आई आस्क? या जी. See, your last point was that when vision is best, which is true, vision is best used with best functions when combined with the other sensory systems. Yeah. But many time in children with low vision, and I mean deaf children with deaf blindness, I have found, I don't know whether there is a clinical proof, but practically I have found many of them separate the two systems. I mean, if you are talking and presenting something, they are not able to handle it, and then what they are, but if you show things and then later talk about it, then they can handle it. So they purposely just shut down one system and focus on one. This I have seen. Is there yes ma'am, yes ma'am, you're right ma'am. Some of the children have these problems, but then generally jab hum vision karte hai na, for example I remember one of the children from your own video where we were trying to show something visually, a toy to the child, but the child was not showing interest, but then we started making sounds, auditory sounds diya, then the child started looking at the object. So that is what I meant by that point. Matlab vision ke saath saath dusre sensory inputs jo comfortable hai child ke liye. Right. It's good to use that kind of sensory input. Yeah. Deepak?
यस मैम, यस मैम। एक सवाल था जो कि पिछले सेशन में आया था, आई थिंक इट वाज रिलेवेंट टू दिस सेशन। हाउ कैन वी अंडरस्टैंड और टीच कलर कंसेप्ट एंड फॉर चिल्ड्रन विद HIVI और मल्टीपल विजुअल इम्पेयरमेंट? कलर कॉन्सेप्ट थोड़ा जैसे मैंने बताया, इट इज वेरी डिफिकल्ट। आई टोल्ड यू थ्रू प्रैक्टिकल एग्जांपल्स। रेड बेसिकली ऐसे वाले चिल्ड्रन जो अफेक्टेड है सीवियरली, मल्टीपल डिसेबिलिटी, विजुअल इम्पेयरमेंट, वी हैव टू लुक एट व्हाट प्रिफरेंस, कौन से कलर वो प्रिफर करता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया था कि उसको एक शायद एक रेड टॉय उसको फेवरेट टॉय है, वो रेड टॉय आप दिखा रहे हैं और एक टाइम में आप वो टॉय निकाल के दूसरा टॉय रखो, शायद वो टॉय इज नॉट इट्स फेवरेट टॉय, बट दैट्स व्हाई ही इज नॉट लुकिंग इट। बट इफ यू आर शोइंग अ डिफरेंट टॉय विद द सेम कलर एंड द चाइल्ड इज शोइंग इंटरेस्ट, दैट मीन्स द चाइल्ड हैज अ प्रिफरेंस फॉर रेड कलर। This is how we try to analyze and find out whether the child is showing interest to certain colors. Then we understand, okay, the child is able to understand it is red color and that is what his liking is. Or if we have 2-3 colors in front of the child and if the child is always reaching out for one particular color, we will be able to understand that the child shows preference to that particular color. So this is how we can find out what are the color, I mean, this is how we can do the color test for the children. It is very difficult, as I told you. Formal assessment is impossible, but through informal assessments, we can do identification of color for the child. Ma'am, ek sawal hai, are there any devices through which visual assessment can be done by the teachers? Devices... मतलब नो नो, देर आर नो डिवाइसेस। जनरली एज आई टोल्ड यू बिफोर, डिवाइसेस नहीं है। चेकलिस्ट हो सकता है आपके पास, फंक्शनल विजन असेसमेंट चेकलिस्ट होता है जो आपको विल गेट इट, सेंस इंटरनेशनल इटसेल्फ हैज गॉट अ फंक्शनल विजन असेसमेंट चेकलिस्ट, जिसमें ये सब है कि बच्चा कितना दूर तक देख सकते हैं, कौन से ऑब्जेक्ट देखा, कितना नजदीक से देखा, दूर से देखा, कौन सा कलर देखा, कौन सा कलर नहीं देखा, ये सब विजुअल बिहेवियर्स, वो सब का चेकलिस्ट है। लेकिन डिवाइस, I am not, as a rehabilitation person's point of view, device nahi hai. I always felt that it is better to work with whatever the child is familiar with. Jo bhi cheez usko familiar hai, uska surroundings mein hai, wo roj dekhta hai, usse use karke aap assessment karo. Other than technically, I am not aware whether there is any device that that will identify functional vision assessment. I think लिया कार्ड है जो मैंने बताया था, टेस्ट है, वो सब यू कैन यूज फॉर चिल्ड्रन हु आर कॉग्निटिवली थोड़ा स्किल्ड है, जो आप जो आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये सिंबल है या ये ग्रेटिंग टेस्ट है, ये सब करने के लिए आप वो यूज कर सकते हैं। इवन इशिहारा टेस्ट जो कलर के लिए मैंने बताया, दैट ऑल यू कैन यूज फॉर असेसमेंट फॉर फंक्शनल विजन। देयर आर टूल्स, no devices. Yeah, no devices, they are tools. Thank you. Also, before that, the last but one question, somebody had asked about the color thing, you know, and he rightly said that how he picked up tomato. I always find that the traditional way of teaching color, book mein square bana ke lal aur peela wo dikhate hain, and we want them to recognize that. That doesn't mean much for our children. Yes. You are, a tomato is red and lady's finger is green. They will understand it more easily. Yeah. Because it doesn't make any sense for them to have those square, ye square red hai or a ye square. So always the object should be involved, some objects. Yeah. Right, ma'am. Ma'am, brother, ma'am, there is one question on nystagmus. Have any surgical correction of nystagmus? Yes, nystagmus correct karte hain, but to some extent the movement, erratic movements, is reduced. But for some children, it still persists. So there, medically, yes, it can be corrected. मैम, देर आर नो मोर क्वेश्चंस। आई थिंक सबको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और तभी ज्यादा सवाल नहीं है। Hopefully. और जो भी थे मैंने आपसे पूछे और
हम लोगों के लिए भी एक ये रीलर्निंग है टू गो बैक एंड समझना किस तरीके से हम लोगों को विजुअल असेसमेंट विजन असेसमेंट करना है या किन किन बातों का ध्यान रखना है। मे बी हम लोग बहुत सारी चीजें एज ए प्रैक्टिशनर प्रोफेशनल भूल जाते हैं या मिस कर जाते हैं, तो वो सारी चीजों में तो मेरा एक अपना सवाल है कि जब हम विजन असेसमेंट वगैरह करते तो इसमें एज ए पेरेंट्स का क्या रोल हो सकता है, मतलब क्या हम लोग को या असेसमेंट इज आई वी नो अंडरस्टैंड दैट असेसमेंट इज अ ऑनगोइंग प्रोसेस, तो क्या विजन असेसमेंट जब होता है तो क्या हम कुछ फॉलो अप एक्टिविटीज के थ्रू पेरेंट्स से भी पूछ सकते हैं कि घर में कैसा रिस्पॉन्ड करता है या पेरेंट्स का क्या रोल होगा विजन असेसमेंट? विजन सी हर असेसमेंट में नॉट ओनली विजन हर असेसमेंट में पेरेंट्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है एंड एज टीचर्स वी आर नॉट वेरी फेमिलियर विद द चाइल्ड अनलेस अदरवाइज वी स्टार्ट वर्किंग विद द चाइल्ड एंड लाइक शीला मैम सेड सेंटर में जो बच्चे आते हैं वो बहुत कम टाइम के लिए आते हैं लेकिन ज्यादा टाइम अपने पेरेंट्स के साथ ही होते हैं सो पेरेंट्स आर अवर फर्स्ट ऑब्जर्वर्स of the child. So it is always good to inform the parents ki kaise kaise wo observe kar sakte apne bacche ko. जो जैसे मैंने बताया कि बहुत सारा information हमको जो मिलेगा parents से ही मिलेगा if the child is non-verbal. बच्चा non-verbal है तो हमको ज्यादा information मिलेगा parents से. Parents will be able to tell you ki how the child uses. I'll tell you for an example, there was a mother who came to one of our centers and said that my child is not able to see or do anything. I'm not able to do see whether the child is communicating. Kuch bhi nahi kar rahe. But when we asked the mother to bring the child to the center and made the child sit and observe, we found that the child was looking at many of the things in the center with a toy, then some of the children running around. The child was observing all this. So the mother was looking at all this, and when we pointed this out to the mother, she said, "Yes, in the house, me and my child are alone at the house. The others all go away. So the child doesn't have any kind of visual interaction or visual anything to see. So we told the mother that ek kaam karo, aap kaam sab karke, ghar ke bahar baith ke, bacche ko thoda wo ped hilta hai, wo sab karta hai, flowers, food." ये सब दिखाना उनको. After that, the mother started observing ki what the child was able to see. So when she came next time, she said, "Haan, मैंने बाहर लेके गया, उसने फूल को देखा, उसके मुंह में हंसी आया, या वो हिलते पत्ता हिलता है, वो देखा." So these are simple, simple things that we can understand from get information from parents or ask them to do follow up. Is that clear? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. And रूम एंड द चाइल्ड इज लाइंग ऑन बैक मेनी टाइम्स वी से यू डोंट मेक अ साउंड एंड यू गो अराउंड बिफोर इंटरैक्टिंग व्हेन यू आर ब्रिंगिंग द फीडिंग बॉटल और खाने का कटोरा उसको अप्रोच करते टाइम देख रहा है क्या मेनी थिंग्स विच पेरेंट्स कैन कंट्रीब्यूट एंड ऑफ वी ओनली हैव टू गाइड देम व्हाट टू ऑब्जर्व एंड हाउ टू ऑब्जर्व एग्जैक्टली थैंक यू मैम मैम व्हाट आर द फैक्टर्स विच अफेक्ट्स द रिजल्ट ऑफ फंक्शनल असेसमेंट पार्डन व्हाट आर द फैक्टर्स विच अफेक्ट्स affect the result of functional assessment. See, factors could be that, if you just follow a assessment checklist and look at the child and say that, okay, this child didn't do this, no. Child did this, yes, no. That would not help you in getting a proper assessment result. The factors would be ki how did the child use his vision to see that particular object? How the child used it, at what circumstances, at what environment, how familiarity, unfamiliarity, all that I have listed out is more important for getting a functional assessment result. So it is important that you understand how the child sees and not just look at what the child can see. Can I add? Yes, Akhil.
आई थिंक द बिग सबसे बड़ा फैक्टर जो है जो फंक्शनल करिकुलम को अफेक्ट करता है वो चाइल्ड का कंफर्ट लेवल है, वेदर द चाइल्ड इज कंफर्टेबल ऑन यू नो प्रोवाइडिंग यू व्हेन यू आर प्रोवाइडिंग दोस पुटिंग यूजिंग दोस टूल्स ऑफ फंक्शनल असेसमेंट. बच्चा अगर कंफर्टेबल नहीं है तो वो परफॉर्म नहीं करेगा. सो सबसे पहले हमको कंफर्टेबल बनाना है, जो आप ब्रदर आपने कहा बिल्कुल सही है. और हम लोग कई बार टेस्ट करने में ज्यादा बिजी रहते हैं, ये नहीं देखते हैं कि हम बच्चे को कंफर्टेबल किए हैं. अगर बच्चे की फिजिकल इन्वॉल्वमेंट है, इन द सेंस द चाइल्ड हैज प्रॉब्लम ऑफ सेरेब्रल पॉल्सी एंड अदर्स, वेदर वी आर मेकिंग द चाइल्ड कंफर्टेबल इन यूजिंग दोज टूल्स विच वी आर यू नो एडमिनिस्ट्रेटिंग ऑन द चाइल्ड. क्या हम उसकी जैसा आपने कहा फैमिलियर चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं. अब कोई गांव का बच्चा है उसको हम शहर की चीजों के साथ अगर फंक्शनल करिकुलम फंक्शनल असेसमेंट करेंगे तो बच्चा कभी नहीं कर पाएगा. इसलिए बहुत जरूरी है कि हम बच्चे का उसकी नोन एनवायरनमेंट में उसको कंफर्टेबल बना के असेसमेंट करें. हाँ, उसका जो मटेरियल्स वो डेली देखता है वो भी यूज करके, मतलब नॉट दैट यू टेक टॉयस एंड गो. मतलब वो बच्चा जैसे अखिल ने बताया गांव का बच्चा है वो रोज क्या रखे खेलता है उस हिसाब से उसको असेस करना पड़ेगा. नॉट यू नो शो हिम अ बिग बॉल और अ कार्टून कैरेक्टर विच द चाइल्ड डजंट अंडरस्टैंड. ऑल्सो ब्रदर आई थिंक nobody should conclude after one assessment. One should always repeat, because ho sakta hai us samay bacche ko gas ho gayi ho, pet dukh raha ho pehle assessment mein, or he may be sleepy or whatever. So it should be followed, and then after 2-3 assessment you should reach some conclusion. And another important thing is pehle shot mein hi assessment nahi ho sakta hai. You have to observe the child 2-3 sittings, 2-3 बार अलग टाइम में, डिफरेंट डेज में एंड डिफरेंट एक्टिविटीज के टाइम में आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा बच्चे को पहले. ओनली आफ्टर प्रॉपर ऑब्जर्वेशन कैन यू स्टार्ट योर फंक्शनल असेसमेंट. दैट विल अफेक्ट योर फंक्शनल असेसमेंट रिजल्ट्स. थैंक यू वेरी मच मैम एंड शीला मैम एंड ब्रदर मैम. नाउ आई रिक्वेस्ट सचिन टू गिव अवे वोट ऑफ थैंक्स and close the webinar with the important announcement. Thank you everyone. और सबको नमस्कार. सबसे पहले तो मैं आप सब viewers और participants को दिल से Sense International की तरफ से क्षमा मांगना चाहता हूँ, apology मांगना चाहता हूँ, क्योंकि आज कुछ technical issues रहे हैं जिनके कारण कुछ कुछ रुकावटें आए होंगे YouTube चैनल में मेनली, क्योंकि लाइव स्ट्रीमिंग बंद हो गया था. बट हैविंग सेड दैट सारे पार्टिसिपेंट्स को फेसबुक में शिफ्ट किया गया था, तो आशा करते हैं कि आप फेसबुक में थोड़ा इंफॉर्मेशन वहां से ले पाए. अगर कुछ रिकॉर्डिंग्स आपने नहीं देख पाए तो हम ये जितने भी रिकॉर्डिंग्स है आपको लिंक के द्वारा व्हाट्सएप ग्रुप या फेसबुक ग्रुप में आपको सेंड कर देंगे और ईमेल में भी सेंड कर देंगे. दूसरी बात, आज हमारे जितने भी स्पीकर्स थे, जो दो प्रोमिनेंट स्पीकर्स बहुत ही एक्सपीरियंस स्पीकर थे और हैं, सॉरी शीला मैम और ब्रदा, एंड मेरा हिंदी इतना अच्छा नहीं है तो क्षमा करें मेरे को दूसरी क्षमा. ओके, तो शीला मैम जो प्रेजेंटेशन आपने दिया वो काफी ही अच्छा है. मेरे को हमेशा आपके प्रेजेंटेशंस और स्पीच सुनने में बहुत ही अच्छा लगता है. एंड आपने जिस तरीके से जो अर्ली इंटरवेंशन का नीड है और कैसे एक स्टूडेंट को सपोर्ट करना है, उसको अर्ली इंटरवेंशन प्रोवाइड करना है और इम्पोर्टेंस क्या है, बहुत ही सरल तरीके से जो आम व्यक्ति को समझ में आए उस लेवल पे जाके आपने समझाया है. मैं आशा करता हूँ कि जो इस डेफ ब्लाइंडनेस फील्ड में नहीं है उनको भी ये समझ में आया है. और ये सिर्फ ये आज का सेशन सिर्फ एक पर्टिकुलर डिसेबिलिटी को लेके सीमित नहीं था, बट ये ओवरऑल डिसेबिलिटीज को रीच कर रहे थे, क्योंकि 0-6 इयर्स सारे स्टूडेंट्स को लागू होते हैं.
और दूसरी बात जो आपने कहा कि ऑल चिल्ड्रन कैन प्रोग्रेस, तो वो भी बहुत ही अच्छा पॉइंट है। और फिर एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट जो आपने बोला कि जब भी आप काम करते हैं छोटे बच्चे के साथ, तो आप उनके लेवल पे जाके काम करें, तो ये पॉइंट बहुत ही अच्छा है। तो इस पॉइंट से ये हमें समझ में आता है कि आपको बच्चे के लेवल पे जाके काम करना है, उनको क्या वो बोल रहे हैं वो सीखना सुनना है और उनको उसी हिसाब से एड्रेस करना है। तो बहुत ही अच्छा प्रेजेंटेशन था। और सेकंड प्रेजेंटेशन ब्रदा मैम का, तो आप भी बहुत ही अच्छे प्रेजेंटर है। एंड आपका जो टॉपिक था वो फंक्शनल असेसमेंट, उसमें हमने ये सीखा कि एनाटॉमी और विजुअल फंक्शनिंग्स कैसे हमको देखना है, फंक्शनल असेसमेंट कैसे करना है। तो बहुत ही अच्छा सेशन रहा और आपको भी बहुत तहे दिल से शुक्रिया करना चाहते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट लोग हमारे बीच में आज जो है वो है हमारे दो इंटरप्रेटर्स मोनिका एंड गौरव, और वो दोनों को हम बहुत ही थैंक यू बोलना चाहते हैं। वो इंडियन साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर एसोसिएशन से बिलोंग करते हैं और वो वॉशली के भी मेंबर है। तो आपको आप दोनों को बहुत ही थैंक यू बोलना चाहते हैं कि इतने 3 घंटे तक कंटिन्यूस आपने साइन लैंग्वेज इंटरप्रिटेशन दिए, और आशा है कि हमारे जितने भी साइन लैंग्वेज यूजर्स हैं उनको काफी बेनिफिट रहा होगा। और अगले थैंक यू मैं आरसीआई को कहना चाहता हूँ, क्योंकि उनके थ्रू हमें सीआरई अप्रूवल मिला है। जो ये 3 घंटे का सेशन है, उस 3 घंटे का हमें 3 पॉइंट मिले हैं। तो आप सबको ये खुशी मिलेगी ये जानकारी प्राप्त होने के बाद कि आप सबको 3 CRE पॉइंट्स मिलेंगे। कुछ कुछ इश्यूज आए होंगे पेमेंट द्वारा या रजिस्ट्रेशन द्वारा, वो हमारे टीम मेंबर्स बैक एंड में आप सारे पार्टिसिपेंट्स को सपोर्ट करेंगे। उसके बाद मैं हमारे सेंस इंटरनेशनल टीम के मेंबर इतना अच्छा प्रेजेंटेशन और वेबिनार हमारे टीम मेंबर्स को। अगला पॉइंट में सबको थैंक यू बोल दिया है, और कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं शेयर करना चाहता हूँ। हमारे नेक्स्ट वेबिनार 3rd of September को होने वाला है और उसका टॉपिक फंक्शनल असेसमेंट ऑन हेयरिंग एंड फंक्शनल असेसमेंट ऑफ कम्युनिकेशन, ये 2 विषय पे है। और फिर हमारे साथ काफी प्रोमिनेंट स्पीकर्स जुड़ेंगे। और जी सर, अखिल सर कुछ कहना चाह रहे हैं? सबसे पहले तो जैसा आपने यू अपोलोजाइज्ड, आई जॉइन यू इन अपोलोजाइजिंग ऑल आवर पार्टिसिपेंट्स टुडे फॉर द टेक्निकल फेलियर। There has been a issue going on between Zoom and other service providers. In fact, half of the world, there's issue with Zoom. They are having some technical issues because of which we could not go. I mean, our live feed was interrupted. Second, a very important thing that there has been a meeting in RCI, and they're going to change some of the rules of webinar. And अगर वो चेंज अगर हमारे इस वेबिनार सीरीज के दौरान आता है और आरसीआई से हमको इंफॉर्मेशन मिलती है कि हमको हमारे रूल्स जिस तरह से चेंज करने पड़े, कि किस तरह का इवैल्यूएशन होगा, कितने समय के लिए होगा, किस तरह से इंश्योर किया जाए कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो पूरे वेबिनार के दौरान अटेंटिवली अटेंड कर रहे हैं, ये सब चेक करने के लिए आरसीआई कुछ नए रूल्स बना रही है। तो इफ इट इज इम्प्लीमेंटेड इन दिस सीरीज वी विल कम बैक टू यू एंड देयर विल बी सम चेंजेस इन अटेंडिंग वेबिनार्स एज वेल। सो जस्ट अ वर्ड ऑफ कॉशन, इट इज नॉट अवर रूल, वी आर नॉट मेकिंग रूल्स हियर। द आरसीआई हैज पुट एन प्रोसेसिंग फी विच इट कॉस्ट मनी रनिंग ऑन दीज प्लेटफॉर्म्स, उसमें पैसे लगते हैं। और
स्टाफ टाइम जो लगता है उसमें पैसे लगते हैं, तो ये सारी चीजें, इसमें खर्चा बहुत है वेबिनार में। ऐसा लगता है कि घर पे बैठ के हम कर रहे हैं तो खर्च नहीं होता होगा, लेकिन होता है। और कुछ साथियों को शिकायतें थी कि हम ये पैसा क्यों चार्ज करते हैं, तो मैं ये बता दूं कि आरसीआई के इंस्ट्रक्शंस के बाद आरसीआई की निगरानी में ये सब वेबिनार्स होते हैं। आपको ऐसी कोई शिकायत हो तो आप प्लीज आरसीआई को कॉन्टेक्ट करिए और आप उनको कहिए कि वो इन सब खर्चों को बंद करें, तो हम भी आपसे पैसे नहीं लेंगे। हमको थोड़ी, हमको नहीं कोई इच्छा है कि हम आपसे पैसे लें, लेकिन कुछ कॉस्ट ऐसी हैं जिनको निकालना पड़ता है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर योर पार्टिसिपेशन। बैक टू सचिन। थैंक यू अखिल फॉर क्लेरिफाइंग फ्यू थिंग्स, आई रियली अप्रिशिएट। उसके बाद मैं आपसे ये बात कर रहा था कि आरसीआई के बारे में, तो आरसीआई के जो नॉर्म्स के हिसाब से हमें आपके फीडबैक लेना है, आपका अटेंडेंस देखना है, फिर इवैल्यूएशन भी देखना है। तो आपको करीब 60% मार्क्स लेके आना पड़ेगा, तो बहुत जल्द सारे पार्टिसिपेंट्स को इवैल्यूएशन या पोस्ट टेस्ट क्वेश्चनियर आपको सर्कुलेट कर दिया जाएंगे। हमें आपको आपके साथ ये शेयर करना चाह रहा था कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में सेंस इंटरनेशनल इंडिया एक कोर्स भी रन करते हैं 3 मंथ्स का स्पेशल एजुकेटर्स के लिए। तो अगर कोई भी पार्टिसिपेंट्स इंटरेस्टेड है कोर्स ज्वाइन करने के लिए, तो कृपया सेंस इंटरनेशनल इंडिया के वेबसाइट में जाके कोर्स के बारे में। कोई भी ज्वाइन कर सकता है कोर्स। स्पेशल एजुकेटर सचिन ने इसलिए कहा क्योंकि उनको जॉब के लिए आसानी होती है, आरसीआई रिकॉग्नाइज्ड है वो कोर्स, लेकिन कोई भी पेरेंट्स हैं, दूसरे प्रोफेशनल्स हैं, एजुकेटर्स हैं, रेगुलर टीचर्स हैं, आप अगर वो कोर्स करना चाहते हैं 3 महीने का, तो आप डेफ ब्लाइंडनेस के बारे में और ज्यादा गहराई से जानकारी ले पाएंगे अलग अलग एक्सपर्ट। सचिन, आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट यू पीपल फॉर दीज टू एक्सपर्ट साइनर्स, because there is still so much lack of awareness of this need. कहीं इंडिया में कभी भी ठीक से हम साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर्स को यूज ही अभी भी बहुत कम कर रहे हैं। सो दिस, सिंस यू आर ऑन यू ट्यूब, फेसबुक, एवरीबडी, मेनी पीपल वोंट इवन नो अबाउट दैट दे डू एग्जिस्ट इन इंडिया ऑल्सो। सो दिस इज नॉट जस्ट फॉर द हियरिंग इम्पेयरमेंट, दिस इज ऑल्सो क्रिएटिंग अवेयरनेस अबाउट द नीड। सो थैंक यू फॉर दैट। Thanks, Sheila, and thank you very much, Gaurav and Monica, and your association. We are very grateful to you for your support. Thank you so much. And thank you, Gaurav and Monica. Thank you, ma'am. Over to Deepak sir. Yeah, thank you, Sachin. And now we close this webinar and see you all in the next webinar on 3rd September. Thank you, everyone. Thank you. Bye. Thank you very much, Sheila, Pratha, especially.